Assalamu alaikum everyone. Welcome ladies and gentlemen. We would like to welcome you all to All Pakistan Tech and Art Festival 21, organized by GCU ACM Student Chapter Lahore. The title of our webinar is Blockchain and Communication Networks. In this webinar, we will discuss blockchain technology, its fundamentals, features, and historical development. We will explore the differences between blockchain technology and database systems. We will discuss issues related with blockchain and database maintenance. We will understand the working principles of blockchain, including layers in blockchain, types of nodes in blockchain, hashing, consensus algorithm, and mining. We will also discuss different blockchain networks, cognitive radio works, smart grid communication systems, multimedia communication networks, and then finally explore how blockchain can be used in those communication networks. Dr. Mubashir Hussain Rehmani is our guest speaker for today's webinar. He received his bachelor's in engineering degree in computer science engineering from Mehran University of Engineering and Technology, Jamshoro, Pakistan, in 2004. The MS degree from the University of Paris 11, Paris, France, in 2008, and the PhD degree from the University Pierre and Marie Curie, Paris, in 2011. He is currently working as assistant lecturer in the Department of Computer Science, Munster Technological University, Ireland. He has authored and edited total 8 books, 2 books with Springer, 2 books published by IGI Global USA, 3 books published by CRC Press, Taylor & Francis Group UK, and 1 book with Wiley UK. He was ranked number 1 in all engineering disciplines in 2017 from Pakistan Council for Science and Technology, Ministry of Science and Technology, Government of Pakistan. His accumulative impact factor is 597. H index is 38, I index is 84, citations is 6,043. He has published over 100 peer-reviewed publications in high-impact journals, transactions, and magazines. He received excellence in scholarly output. His 13 peer-reviewed publications are highly cited articles placed in the top 1% in the field of computer science. He has been selected for inclusion on the annual Highly Cited Researchers 2020 list from Clarivate. His performance in the context features in the top 1% in the field of computer science. He appeared in several international TV shows and gave interviews in newspapers as well. He received extensive coverage in Pakistani media, including Sama TV Naya Din Morning Show, ARY News Channel, Express News, Expresso Morning Show, Express Tribune, Jung News, and Dawn News, among others. Now, without further ado, I would like to welcome our guest, Dr. Mubashir Hussain Rehmani, to continue with the webinar. Shukriya, bahut ACM GCU ACM chapter ka. So, main स्लाइड्स शेयर कर रहा हूँ, काइंडली कंफर्म कीजिएगा कि आप स्लाइड्स को देख सकते हैं क्या नहीं। यस सर, इट इज विजिबल। ठीक जी, जो मेरा टॉपिक है वो है ब्लॉकचेन और कम्युनिकेशन नेटवर्क्स पे। सो पहले मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दूंगा ब्लॉकचेन के बारे में और थोड़े से कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने की कोशिश करूंगा जो कि आम आवाम के अंदर पाए जाते हैं ब्लॉकचेन से मुताल्लिक, और फिर मैं कम्युनिकेशन नेटवर्क्स के बारे में थोड़ा सा डिस्क्राइब करूंगा, और उसके बाद फिर मैं ये बताऊंगा कि किस तरीके से हम ब्लॉकचेन को कम्युनिकेशन नेटवर्क्स के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। सो सबसे पहले ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में, हम में से हर एक ने सुना हुआ है क्रिप्टो करेंसीज के मुताल्लिक। उनमें से जो मशहूर क्रिप्टो करेंसीज हैं उसमें बिटकॉइन है, इथीरियम है, लाइटकॉइन है, और ये एक बहुत ज़्यादा आजकल हमें मीडिया पे इसके बारे में सुनाई देता है क्रिप्टो करेंसी इसके बारे में। और ये कोई ऐसी यानी वो बात भी नहीं है, क्रिप्टो करेंसी का वजूद है और दुनिया इसको इस्तेमाल भी कर रही है क्रिप्टो करेंसीज को।
अगर हम उनकी मार्केट कैपिटल इन्वेस्टमेंट देखें तो आप अंदाजा कर सकते हैं कि बिलियंस ऑफ डॉलर्स इन्वेस्ट किए गए हैं बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी के अंदर, इथेरियम के अंदर। और अभी पिछले महीने जब मैंने बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी की प्राइस देखी तो आप अंदाजा कर सकते हैं कि एक बिटकॉइन मोर देन 50,000 US डॉलर का, यानी 50 लाख से भी ऊपर एक बिटकॉइन की कीमत बन जाती है तकरीबन। इसी तरीके से इथेरियम भी जो है वो कई लाख रुपए के अंदर हमें मिलता है, और बहुत सारी क्रिप्टो करेंसीज हम देख सकते हैं। ये तो मैंने आपको सिर्फ 10 क्रिप्टो करेंसीज यहाँ पे शेयर की हैं, मगर इस वक्त अगर आप मार्केट में चेक करें तो आपको 100 से ज़ायद क्रिप्टो करेंसीज मार्केट में मिल जाएंगी। अब ये क्रिप्टो करेंसीज बेसिकली मैं दो की बात करता हूँ, बिटकॉइन और इथेरियम की। ये जो काम करती हैं, यानी ये जिस टेक्नोलॉजी के ऊपर डिज़ाइन की गई हैं, वो है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। यानी क्रिप्टो करेंसी अलग है, ब्लॉकचेन अलग है। क्रिप्टो करेंसीज बनाई गई हैं ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए, और ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी वो एक डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर सिस्टम है। तो यहाँ पे ये बात बिल्कुल हमारे क्रिस्टल क्लियर रहे कि बिटकॉइन या इथेरियम को हम कह सकते हैं कि वो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करती हैं, मगर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को हम ये नहीं कह सकते कि वो टोटली क्रिप्टो करेंसी है। क्योंकि अगर मैं परसेंटेज वाइज करूं तो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी की जो एप्लीकेशंस हैं उसमें 5% या 10% क्रिप्टोग्राफी क्रिप्टो करेंसीज आ जाएंगी, जबकि उसके अलावा ब्लॉकचेन की बेतहाशा एप्लीकेशंस हैं जहां पे ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हो सकती है। तो ये बात हमारी क्लियर हो गई। इसके बाद हम ये कहते हैं कि ब्लॉकचेन डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर सिस्टम है, तो हमें ये समझना पड़ेगा कि ये लेजर होता क्या है और ब्लॉकचेन क्या होती है। तो ब्लॉकचेन बुनियादी तौर पे एक डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर है। लेजर मैं आपको अगली स्लाइड में बताता हूँ मोर प्रिसाइजली कि किस तरीके से काम करता है, कौन कौन से लेजर्स हैं हमारे पास, मगर फिलहाल आप ये समझ लें कि ब्लॉकचेन एक डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर है और इसके अंदर बहुत सारी रिकॉर्ड हम सेव कर सकते हैं, और ये बहुत सारे कंप्यूटर्स पे, बहुत सारे मशीन पे इसकी कॉपीज पड़ी होती हैं, और इसके अंदर हम क्रिप्टोग्राफिक हैशेस को यूज़ करते हैं, हैश फंक्शन को यूज़ करते हैं, ताकि जो भी डाटा हम इसके अंदर सेव कर रहे हैं वो जो है उसको कोई चेंज ना कर सके। और ब्लॉकचेन के अंदर एक जो उसका एक इम्पॉर्टेंट फीचर है वो ये है कि इसके अंदर जो हम ट्रांजेक्शन्स कर लेंगे, यानी जो हम रिकॉर्ड हम ऐड कर लेंगे, उसको हम डिलीट या मॉडिफाई नहीं कर सकते उस पर्टिकुलर रिकॉर्ड को। ये एक बुनियादी खासियत है ब्लॉकचेन सिस्टम की, जो कि उसको मुनफरिद मकाम दिलाती है दूसरे सिस्टम से। अब लेजर क्या होता है? लेजर देखें, जब कंप्यूटर का वजूद नहीं था तो इससे पहले लोग जो है ना बहुत सारी चीज़ें अपने पास रखते थे। मिसाल के तौर पे जानवर रखते थे, मकानात रखते थे, खेत रखते थे, ज़मीनें रखते थे, और डिफरेंट किस्म की जो कमोडिटीज़ होती हैं उसके वो मालिक होते थे। अब उनको मिसाल के तौर पे एक ज़मीन का टुकड़ा है, वो साबित करना होता था कि ये मेरा टुकड़ा है, तो वो कागज़ पे लिख लिया करते थे। अगर हम उससे पुराने ज़माने में जाएं तो वहाँ पे जो है लकड़ी के जो तख्ते होते हैं उस पर वो लिखा करते थे, और भी बहुत सारी किस्म के तरीकों से वो अपनी ओनरशिप को जाहिर करते थे कि फला चीज़, फला जानवर या फला इलाका या फला घर मेरी मलकियत है। फिर अगर वो बंदा मर जाता था तो उसके वारिसों में वो जायदाद तकसीम होती थी या वो एसेट्स तकसीम होते थे। तो ये जब एसेट्स तकसीम हो रहा है तो इसके लिए ओनरशिप को जाहिर करना पड़ता था। तो इन सिंपल वर्ड्स लेजर क्या है? एक फाइल है, एक रजिस्टर है जिसे खाता कहते हैं, जिसके अंदर हम किसी भी इंसान की जो मलकियत है या किसी कंपनी की जो मलकियत है उसका रिकॉर्ड सेव कर रहे होते हैं। अब वो जो खाता है वो मुख्तलिफ किस्म का खाता हो सकता है, वो सेल्स का खाता भी हो सकता है, खाता लेजर को कहते हैं उर्दू में, सेल्स लेजर भी हो सकता है जिसके अंदर हम जो कंपनी या हमारी जो सेल्स है उसका रिकॉर्ड सेव कर रहे होंगे। वो हमारा परचेस लेजर भी हो सकता है, परचेस का खाता भी हो सकता है जिसके अंदर हम जितना खर्चा कर रहे हैं, जो चीज़ें हम खरीद रहे हैं उसका रिकॉर्ड भी हम सेव रख सकते हैं। इसके अलावा एक जनरल लेजर भी हो सकता है, जनरल खाता, इसके अंदर हम अपनी इनकम, एक्सपेंसेस, कैपिटल और एसेट्स सारे रिकॉर्ड हम सेव कर सकते हैं। तो पुराने ज़माने के अंदर हम ये खाता रखते थे
उसको लेजर कहा जाता है। अब ये आजकल भी अगर हम काफी सारे जाके देखें गांव वगैरह में, तो वहां पे नंबरदार होते हैं और जो है उनके पास ये जो है खाते रजिस्टर होते हैं। अगर किसी को अपनी जायदाद मुंतकली करानी पड़ती है तो उनके पास जाना पड़ता है और फिर वो खाते के अंदर से रिकॉर्ड निकाल के दूसरे के नाम मुंतकली करते हैं। अभी कुछ एडवांसमेंट आई है, तो बुनियादी तौर पे ये लेजर एक खाता है जिसके अंदर हम किसी भी शख्स के जो एसेट्स हैं या डिफरेंट किस्म की जो ट्रांजेक्शन हैं उनको सेव करेंगे। जब कंप्यूटर आया तो सबसे पहले तो कंप्यूटर ने ये जो रिकॉर्ड्स जो मैनुअली सेव हो रहे थे रजिस्टर्स के अंदर, उसको जो है ना कंप्यूटर पर शिफ्ट किया। अब कंप्यूटर के अंदर शिफ्ट करने के बाद जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक्सेल, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, डिफरेंट किस्म के जो है ऑफिस के सॉफ्टवेयर्स या ओपन ऑफिस के सॉफ्टवेयर्स यूज किए गए या कस्टमाइज सॉफ्टवेयर बनाए गए जिसके अंदर इस किस्म का रिकॉर्ड को सेव किया जाने लगा। फिर एडवांसमेंट हुई कंप्यूटर सिस्टम्स के अंदर, कंप्यूटर नेटवर्क बने, लोग इंटरनेट से कनेक्ट हुए, बहुत सारे कंप्यूटर्स को, बहुत सारे मोबाइल फोन्स को, बहुत सारे डिवाइसेस को आपस में कनेक्ट किया गया। तो फिर जरूरत हुई कि और इसको एडवांस किया जाए इस सिस्टम को, तो फिर हमारे पास ये रिकॉर्ड मल्टीपल कंप्यूटर्स पे सेव होने लग गया और जिसको हम एडवांस फॉर्म में डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम भी कहते हैं, और फिर उसके अंदर डिस्ट्रीब्यूट डेटाबेस सिस्टम्स भी हमारे पास आ गए। तो इस तरीके से ये हमारा जो लेजर सिस्टम है ये इवॉल्व हुआ, मैनुअल से कंप्यूटर बेस, कंप्यूटर बेस से सेंट्रलाइज्ड और डिस्ट्रीब्यूटेड। अब इसकी जो फर्दर एडवांस फॉर्म है वो बेसिकली क्या है कि आप उनको विदाउट सेंट्रल एंटिटी कि आप उसको मैनेज करें। तो अगर आप अपने खाते को, अपने लेजर को विदाउट एनी सेंट्रल एंटिटी के मैनेज करेंगे तो ये ब्लॉकचेन कहलाएगा। इस फर्क को समझने के लिए आप ये देखें, इस वाली फिगर के अंदर हमारे पास मल्टीपल कंप्यूटर्स हैं, हर कंप्यूटर के पास कुछ रिकॉर्ड है जो वो सेव करना चाह रहा है, और एक सेंट्रल एंटिटी है जो कि उन तमाम कंप्यूटर्स को कंट्रोल करेगी, उनके रिकॉर्ड्स को वैलिडेट करेगी। और ये जनरली डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर हमारे पास ऐसा ही होता है। मिसाल के तौर पे जब आप कोई ट्रांजेक्शन एटीएम में करते हैं, आपने पैसे रिट्रीव किए, पैसे निकाले या पैसे डाले, तो बेसिकली आपका एटीएम पीछे बैकएंड पे जो आपका सर्वर होता है, सर्वर पे जाके वो ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करता है, वैलिडेट होती है और फिर आपकी ट्रांजेक्शन इनेबल हो जाती है और ये रिकॉर्ड अपडेट हो जाता है सेंट्रलाइज्ड सर्वर के अंदर। सिंपलिस्टिक केस में मैं बता रहा हूँ। तो अब यहाँ पे जब आप एटीएम से कोई ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, कोई रिकॉर्ड मैनिपुलेट कर रहे हैं, कोई रिकॉर्ड नया इंसर्ट कर रहे हैं, तो सेंट्रलाइज्ड सर्वर है जो कि उस ट्रांजेक्शन को वैलिडेट कर रहा है। ब्लॉकचेन ये कहता है कि आप जो सेंट्रलाइज्ड सर्वर है इस पे से अपनी डिपेंडेंसी हटा दें, आप यानी आपको सेंट्रलाइज्ड सर्वर के पास ना जाना पड़े, ठीक है, और आप खुद ही नोड्स, कंप्यूटर्स जो यूजर्स हैं वो खुद ही आपस में डिसाइड कर लें कि ये जो ट्रांजेक्शन हुई है, ये जो रिकॉर्ड एंट्री हुई है डेटाबेस के अंदर, ये बिल्कुल सही तरीके से हुई है। तो ब्लॉकचेन आपको इनेबल करता है कि आप सेंट्रल एंटिटी से अपनी जो आपकी जो इनहिसार है उसको ख़त्म कर दें। अब मैं आपको आगे चल के बताऊंगा कि ब्लॉकचेन और डेटाबेस सिस्टम में और डिफरेंसेस क्या हैं, मगर बुनियादी तौर पे ब्लॉकचेन एक डेटा स्ट्रक्चर है। जैसे हम डेटा स्ट्रक्चर्स पढ़ते हैं, एरेज हो गई, तो इसी तरीके से ब्लॉकचेन को डेटा स्ट्रक्चर भी कहा जा सकता है और ये लिंक लिस्ट से बनता है। तो आप नीचे देखें कि यहाँ पे डिफरेंट कंप्यूटर्स को हमने रिकॉर्ड्स को लिंक कर दिया आपस में और लिंक लिस्ट के जरिए से हमने रिकॉर्ड किया, तो ये हमारी ब्लॉकचेन बनती चली गई। अब ब्लॉकचेन में क्या होता है कि बुनियादी तौर पे एक ब्लॉक होता है, वो ब्लॉक जो सबसे पहला ब्लॉक, जब अगर हम सबसे पहली मरतबा ब्लॉकचेन बनाएं तो जो सबसे पहला ब्लॉक होगा उसको हम जेनेसिस ब्लॉक कहेंगे। और ब्लॉक के अंदर जो मेन कंपोनेंट्स होते हैं, वैसे तो बहुत सारी डिटेल है मगर आपको खुलासे के तौर पर ये बता रहा हूँ कि ब्लॉक नंबर होगा, तो ब्लॉक नंबर हमें इंडिकेट करता है कि ये कौन सा ब्लॉक है। फिर उसके बाद प्रीवियस हैश नंबर होगा, तो अब चूंकि ये जेनेसिस ब्लॉक है, पहला ब्लॉक है, तो इसका प्रीवियस हैश हमेशा जीरो होगा। फिर उसके बाद एक हैश वैल्यू होगी जो कि लिंक्ड होगी नेक्स्ट ब्लॉक के साथ, और फिर उस ब्लॉक के अंदर हमारे पास जितनी भी ट्रांजेक्शन होंगी डेटा की, ये जो भी हम ट्रांजेक्शन करना चाहते हैं, कोई रिकॉर्ड हमने ऐड किया, कोई ट्रांजेक्शन की, कोई पैसे डिस्ट्रीब्यूट किए, कोई ओनरशिप हमने चेंज की, वो सारी इस ब्लॉक के अंदर हम डेटा ट्रांजेक्शन के अंदर रखेंगे।
और जो ऊपर वाला पोर्शन होगा वो हमारा ब्लॉक हेडर कराएगा, नीचे वाला जो है ब्लॉक की बॉडी कराएगा। तो अब ये तो हमारा कंपोजिशन हो गई ब्लॉक की। फिर सेकंड ब्लॉक है, अब सेकंड ब्लॉक में की जो हैश वैल्यू है वो फर्स्ट ब्लॉक के साथ हम लिंक होगी। यानी हम ये करेंगे ये कि फर्स्ट ब्लॉक की जो हैश वैल्यू है उसको इंसर्ट कर देंगे सेकंड ब्लॉक में, फिर सेकंड ब्लॉक की जो हैश वैल्यू होगी उसको इंसर्ट कर देंगे थर्ड ब्लॉक में। अब होगा ये कि अगर बीच में कहीं पे भी कोई टेम्परिंग हो जाती है, कोई चेंज हो जाता है ट्रांजेक्शन के अंदर, तो वो हैश वैल्यू डिफरेंट आ जाएगी। अब जब हैश वैल्यू डिफरेंट आएगी तो हम इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कहीं ना कहीं किसी ट्रांजेक्शन में या किसी डेटा के अंदर कोई मैनिपुलेशन हुई है। हैश क्या होता है? हैश एक फंक्शन है। तो जब भी आप उसको कोई भी वैल्यू दें, मिसाल के तौर पर आप कोई सेंटेंस दें, कोई फाइल दें, तो आपको एक फिक्स नंबर ऑफ बिट्स का जो है कोड जनरेट करता है, और अगर आप इसके अंदर फुल स्टॉप भी चेंज कर देंगे तो एक नया कोड जनरेट होगा। तो हैश फंक्शन के लिए जरूरी है कि हर मर्तबा वो हर यानी हर हर डिफरेंट फ्रेज के लिए या सेंटेंस के लिए या इनपुट डाटा के लिए वो एक डिफरेंट किस्म की हैश वैल्यू जनरेट करें। और अगर कोई सेम वैल्यू है जैसे हेलो पाकिस्तान है, तो उसके लिए हमेशा वो सेम हैश वैल्यू जनरेट करें। अगर हेलो पाकिस्तान के बाद मैंने फुल स्टॉप ऐड कर दिया तो जो हैश फंक्शन जो हैश वैल्यू जनरेट करेगा वो टोटली डिफरेंट होगी, और ये रिवर्सिबल नहीं होगी। यानी अगर मेरे पास कोई हैश वैल्यू आ जाए तो मैं हैश वैल्यू से ओरिजिनल डाटा को गैस नहीं कर सकता। ये हैश फंक्शन की रिक्वायरमेंट्स होती हैं। डिफरेंट किस्म के हमारे पास हैश फंक्शन मौजूद हैं, SHA-256, SHA-512 और काफ़ी सारे और भी। तो हैशिंग को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है ब्लॉकचेन की डाटा इंटीग्रिटी के लिए, कि कोई भी डाटा उसके अंदर मैनिपुलेट ना कर सके। जो ब्लॉकचेन है या डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर सिस्टम है, उसको अगर हम डेटाबेस सिस्टम्स के साथ डिफरेंशिएट करना चाहें तो कैसे करेंगे? तो पहली बात तो ये समझ लें कि ब्लॉकचेन एक किस्म का डेटाबेस ही है, मगर उसके कुछ यूनिक फीचर्स हैं जो कि उसको मुमताज करते हैं डेटाबेस सिस्टम से। सबसे पहली बात तो यह है कि दोनों डेटाबेस सिस्टम्स और ब्लॉकचेन या डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर टेक्नोलॉजी वो रिकॉर्ड्स की कॉपीज रखते हैं, ठीक है, ताकि खुदा न खास्ता कोई रिकॉर्ड ज़ाया हो जाए तो बैकअप हमारे पास मौजूद हो। एक तो फीचर ये हो गया। दूसरी चीज़ ये है कि डेटाबेस के अंदर हमारे पास सेंट्रल एंटिटी मेजॉरिटी ऑफ द केसेस में होती है, और जबकि डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर टेक्नोलॉजी या ब्लॉकचेन के अंदर हमारे पास कोई सेंट्रल एंटिटी नहीं होगी। अगर हम पब्लिक ब्लॉकचेन की बात करें, कोई सेंट्रल एंटिटी नहीं होगी जो कि उस सारे सिस्टम को रेगुलेट कर रही हो। फिर जो कंसेंसस है वो डेटाबेस सिस्टम के अंदर जो है सेंट्रल एंटिटी वो उसको जो है मॉनिटर कर रही होगी और उसको मैनेज कर रही होगी, जबकि डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर टेक्नोलॉजी के अंदर या ब्लॉकचेन के अंदर माइनिंग नोड्स होंगी जो कि कंसेंसस मैकेनिज्म को देख रहे होंगे। कंसेंसस मैकेनिज्म ये होता है कि मिसाल के तौर पे जब मैंने कोई ट्रांजेक्शन एंटर की डेटाबेस सिस्टम के अंदर, तो ये ट्रांजेक्शन बिल्कुल सही है, इसको प्रॉपरली तौर पे मैं जब ऐड करूंगा डेटाबेस के अंदर तो सेंट्रल एंटिटी उसको अलाउ करेगी और फिर वो डेटाबेस का हिस्सा बनेगा, ठीक है। तो कंसेंसस मैकेनिज्म में जो कंसेंसस की जो कैपेबिलिटी है, वो अगर बैंक्स की बात करें तो बैंक खुद होता है, और अगर हम ब्लॉकचेन की बात करें तो वहाँ पे माइनिंग नोड्स होती हैं जो कि उस कंसेंसस को जो है इनेबल करती हैं। फिर डेटाबेस के अंदर जो है डुप्लीकेशन ऑफ डाटा कुछ नोड्स के पास होता है या सेंट्रल एंटिटी के पास होता है, जबकि ब्लॉकचेन के अंदर हर नोड के पास तकरीबन पूरा ही लेजर की कॉपी होती है जो वो रखता है। ब्लॉक डेटाबेस के अंदर भी हम ग्लोबल व्यू देख सकते हैं, ब्लॉकचेन के अंदर भी हम ग्लोबल व्यू हमारा यानी पूरा डेटा को हम देख सकते हैं, और दोनों डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। तो ये बुनियादी फ़र्क हैं डेटाबेस और ब्लॉकचेन के अंदर। अब अगर हम बात करें कि किस तरीके से हम ब्लॉकचेन को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे बैंकिंग सिस्टम के साथ, तो यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल लिया है बिटकॉइन का। बिटकॉइन चूँकि एक क्रिप्टो करेंसी है और उसके बैक एंड पे जो टेक्नोलॉजी है वो ब्लॉकचेन है, ताकि आपको डिफरेंट डिफरेंस पता चल जाए। तो बैंकिंग के अंदर हमारे पास जो रेगुलेटर होता है, जो भी ट्रांजेक्शन आप कर रहे होते हैं, वो सेंट्रल बैंक कर रहा होता है, तमाम बैंक्स को देख रहा होता है। जबकि बिटकॉइन ब्लॉकचेन के अंदर जो कंसेंसस एल्गोरिथम होता है वो बेसिकली रेगुलेशन का काम कर रहा होता है। जो ट्रांजेक्शन की जो वेरिफिकेशन होती है वो सेंट्रली हो रही होती है, जबकि बिटकॉइन के अंदर हमारे पास कंसेंसस मैकेनिज्म चल रहा होता है जो कि किसी भी ट्रांजेक्शन को वेरीफाई कर रहा होता है।
जो बैंकिंग मॉडल्स के अंदर अगर हम नया पैसा बनाना चाहें तो लोन्स के जरिए से हम बनाते हैं, जबकि बिटकॉइन के अंदर हम माइनिंग प्रोसेस के अंदर माइनिंग प्रोसेस के जरिए से हम जो है ना पैसा क्रिएट कर रहे होते हैं। माइनिंग एक प्रोसेस होता है जिसके जरिए से हम जो है माइनर नोड्स जो है कंसेंसस की जो डिफिकल्टी है उसको सॉल्व कर रहे होते हैं और माइनिंग प्रोसेस को विन करते हैं। जब वो विन करते हैं तो उसके बुनियाद में उनको कुछ रिवॉर्ड मिलता है, तो वो रिवॉर्ड बेसिकली पैसा क्रिएट करने का जरिया बनता है। इस तरीके से जो मनी सप्लाई है बैंकिंग मॉडल के अंदर वो तो अनलिमिटेड होती है वर्चुअली, क्योंकि गवर्नमेंट्स सेंट्रल बैंक को अगर उनकी पॉलिसी होती है अलाउ करते हैं कि नया पैसा जनरेट करें। जबकि बिटकॉइन के अंदर एक फाइनाइट सप्लाई है, जब पहली मरतबा बिटकॉइन बनी तो एक सर्टेन अमाउंट ऑफ बिटकॉइन मनी सप्लाई उसको प्रोवाइड कर दिया गया। अब उसी को हम आगे जाके जो है ना उसकी उसी की ट्रांजेक्शन कर रहे होते हैं। जो वैल्यू ऑफ मनी है वो एक्सचेंज रेट के जरिए से मुतय्यन होती है बैंकिंग सिस्टम के अंदर, जबकि बिटकॉइन के अंदर हमारे पास प्रूफ ऑफ वर्क, सप्लाई एंड डिमांड और ट्रस्ट, काफी सारी चीजों को देखने के बाद जो है वैल्यू ऑफ मनी को डिटरमाइन किया जा रहा होता है। इस तरीके से फीस जो है जब हम बैंक में अपना अकाउंट मैनेज करते हैं तो चाहे वो करंट अकाउंट हो या सेविंग अकाउंट हो, हमें कुछ प्राइस पे करनी पड़ती है मंथली। और जब हम कोई भी ट्रांजेक्शन कर रहे होते हैं हर ट्रांजेक्शन पे गवर्नमेंट कुछ पैसे डिडक्ट कर रही होती है। तो इसी तरीके से जब बिटकॉइन ब्लॉकचेन की हम बात करते हैं तो वहाँ पे एक ट्रांजेक्शन चार्जेस होते हैं इथेरियम के अंदर, फिर और दूसरे चार्जेस भी इंक्लूडेड हैं। तो इस तरीके से जो है ये कंपैरिजन है बैंकिंग मॉडल का और बिटकॉइन का, बिटकॉइन ब्लॉकचेन का। हम देखते हैं कि ये जो ब्लॉकचेन सिस्टम है ये इवॉल्व कैसे किया। तो जैसे मैंने बताया कि ब्लॉकचेन बेसिकली एक डिस्ट्रीब्यूट लेजर सिस्टम है, और डिस्ट्रीब्यूट लेजर सिस्टम लेजर्स तो सदियों से हैं, मगर हम बात कर रहे हैं कंप्यूटर के कॉन्टेक्स्ट के अंदर। तो सबसे पहले जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है उसको क्रिप्टो करेंसी, बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी के अंदर सातोशी नाकामोटो ने इंट्रोड्यूस किया, अपना वाइट पेपर छापा था 2008 के अंदर। उसके बाद फिर बिटकॉइन ब्लॉकचेन बनाई गई, और फिर जो है उसके बाद ये चीज़ें चलती रहीं। और बिटकॉइन ब्लॉकचेन का कोड चूंकि हमें गिटहब पे अवेलेबल मिल जाएगा, हम उसको डाउनलोड कर सकते हैं, तो लोगों ने उससे नई नई उस कोड को चेंज करके, उसकी अंडरलाइंग स्ट्रक्चर को चेंज करके नई नई क्रिप्टो करेंसीज, नए नए ब्लॉकचेन सिस्टम बनाना शुरू किए। इनमें से 2013 के अंदर एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई इथेरियम के नाम से। इथेरियम के अंदर उन्होंने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया, और ब्लॉकचेन की जो कोर है उसको फर्दर इन्हेंस किया। फिर इसी तरीके से काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट्स हुई, और अभी ब्लॉकचेन जो है वो एक एसेंशियल कंपोनेंट बन गया है फिनटेक्स के अंदर, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स के अंदर, और इसके अलावा बेतहाशा जगहों पर ब्लॉकचेन का इस्तेमाल हो रहा है। तो ये थोड़ी सी डेवलपमेंट थी ब्लॉकचेन के हिसाब से। कुछ खासियत है ब्लॉकचेन सिस्टम की जो कि उसको मुमताज करती है डेटाबेस सिस्टम से और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल या एक्सेस या और दूसरे ट्रेडिशनल जो डेटाबेस सिस्टम्स हैं या डेटा मैनेजमेंट सिस्टम्स हैं। तो ब्लॉकचेन में सबसे पहले जो खासियत है वो डिसेंट्रलाइजेशन है। यानी अगर हम बैंकिंग सिस्टम की बात करें तो बैंकिंग सिस्टम के अंदर बैंक रेगुलेटर होता है, ठीक है, और उस बैंक के बियॉन्ड आपका सेंट्रल बैंक होता है। कि अगर मिसाल के तौर पे आपने एक बैंक से दूसरे बैंक ट्रांजैक्शन की और वो ट्रांजैक्शन आपकी सही तरह से नहीं हो पाई तो आप सेंट्रल बैंक को कंप्लेन करते हैं और उस ट्रांजैक्शन को सेटल डाउन कर देता है। इसी तरीके से कोई कंप्लेन है आपकी तो उसको भी वो रिजॉल्व करते हैं। और अगर आप कोई ट्रांजेक्शन कर रहे हैं तो आपके जो क्रीडेंशियल्स हैं यानी आपकी आईडी या आपका यूजर नेम पासवर्ड, अगर आप ऑनलाइन ट्रांजेक्शन कर रहे हैं या आपकी अकाउंट खुलवाते वक्त आपकी जो बेसिक चेकिंग होती है वो सारा बैंक कर रहा होता है, ठीक है। तो आप पहली मरतबा जब आप बैंक अकाउंट खुलवाने जाते हैं तो बकायदा फिजिकली आपको जाना पड़ता है, और आपकी वो वेरिफिकेशन करने के बाद फिर आपका वो अकाउंट खुलते हैं। जबकि ब्लॉकचेन के अंदर कोई सेंट्रल एंटिटी मौजूद नहीं है, यानी ऐसा नहीं है कि कोई एंटिटी हो जो कि आपकी इस तमाम ट्रांजेक्शन को कंट्रोल कर रही हो। तो ये इस तरह से समझ लें कि जैसे पाकिस्तान के अंदर हमारे पास बहुत सारे बेतहाशा बैंक हैं, और तो जब जिस बैंक में हम अकाउंट खुलवाएंगे तो वो बैंक वाले हमारी क्रेडेंशियल्स को वैलिडेट करेंगे, वेरीफाई करेंगे, और हमारा बैंक अकाउंट उसमें होगा। फिर अगर हम किसी दूसरे मुल्क चले जाते हैं, मिसाल के तौर पे यूएस चले गए, कनाडा चले गए, ऑस्ट्रेलिया चले गए, तो वहां पे जाके हमें फिर वहां के बैंकों में अकाउंट खुलवाना पड़ेगा। तो अब हमें फिर उनके ताबे होकर रहना पड़ेगा उन बैंक की रूल्स एंड रेगुलेशन के हिसाब से। अब ब्लॉकचेन ये कहती है कि भाई आप किसी गवर्नमेंट के ताबे नहीं है, आप किसी सेंट्रल एंटिटी के ताबे नहीं है, आपका एक सिस्टम है यूनिवर्सली चल रहा है,
और उसके अंदर आप अपना अकाउंट खोल सकते हैं और कोई भी आप ट्रांजेक्शन कर सकते हैं और उसको कोई भी सेंट्रल एंटिटी कंट्रोल नहीं कर रही होगी। तो एक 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 तरह से मैं ये कह सकता हूँ कि ब्लॉकचेन सिस्टम जो हमारे एग्जिस्टिंग फाइनेंशियल सिस्टम्स हैं, जो बैंकिंग सिस्टम है, उसको रिप्लेस करने की बात करता है। ये बहुत बड़ा रेगुलेशन है, तो इसको इसके लिए इस पे बहुत ज्यादा रेजिस्टेंस भी, क्योंकि देखें कोई भी बैंक नहीं चाहेगा कि उनका उनकी डोमिनेंसी, उनकी मोनोपोली खत्म हो, तो इस वास्ते शुरू में बहुत रेजिस्टेंस हुई। फिर आहिस्ता आहिस्ता ब्लॉकचेन सिस्टम ने अपनी जगह बनाई, क्योंकि बेसिकली ये एक डेटा स्ट्रक्चर है कि हम किस तरीके से अपने डेटा को मैनेज करते हैं ओवर द इंटरनेट, ओवर मल्टीपल कंप्यूटर्स। तो इसकी बहुत सारे फायदे आए, और फिर उसको देखते हुए इवन बैंकिंग बैंक वालों ने अपने प्रॉपर डिपार्टमेंट्स बनाए कि किस तरीके से बैंक्स ब्लॉकचेन सिस्टम को अडॉप्ट करें। अगर हम अभी देखें तो इस वक्त बड़ी बड़ी फिनटेक कंपनीज, बड़ी बड़ी कंपनीज, टेक्नोलॉजिकल कंपनीज और फाइनेंशियल सेक्टर और उसके अलावा बेतहाशा जो भी सेक्टर्स हैं, वो ब्लॉकचेन को अडॉप्ट कर रहे हैं और बहुत ही हाई पेस के साथ अडॉप्ट कर रहे हैं। तो उसकी वजह यह है कि जो डोमिनेंसी है सेंट्रल एंटिटी की, इसको ये रिड्यूस करता है। फिर ट्रांसपेरेंसी है कि कोई भी ब्लॉकचेन के अंदर अगर आपने कोई ट्रांजेक्शन की है तो आप उस ट्रांजेक्शन की हिस्ट्री को जाके चेक कर सकते हैं, आप ट्रैक कर सकते हैं कि ट्रांजेक्शन कहाँ से हुई है। तो मनी लॉन्ड्रिंग जो भी पॉसिबिलिटी होती है उसको ये रिड्यूस करता है। अभी देखें अगर हम किसी का बैंक अकाउंट की ट्रांजेक्शन को देखना चाहें तो हमें बाकायदा जाके चेक करना पड़ेगा, परमिशन लेनी पड़ेगी, फिर हम उसको एक्सेस कर सकते हैं। जबकि बहुत सारी ऐसी ट्रांजेक्शन होती हैं जो कि बेनामी में हो जाती हैं और हम उसको ट्रैक नहीं कर पाते, जबकि ब्लॉकचेन के अंदर हम तमाम ट्रांजेक्शन को ट्रैक कर पाएंगे और देख सकते हैं हम उसको। इसके अलावा एक जो उसकी खासियत है वो है इम्यूटेबिलिटी, यानी जो हमने ट्रांजेक्शन कर दी अब उसको हम चेंज नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पे एक डेटाबेस है, उसमें एक यूनिवर्सिटी का डेटाबेस है जिसके अंदर हम सेव कर रहे हैं स्टूडेंट के ग्रेड्स। तो एक सब्जेक्ट है जिसमें स्टूडेंट ने 80% मार्क्स लिए, वो हमने डेटाबेस के अंदर एंट्री कर दी। अब ये डेटाबेस के अंदर एंट्री कर दी तो ये जो डेटाबेस की कॉपी सेव हुई हुई है, ये डेटाबेस के अंदर यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार ऑफिस के पास सेव हुई है। अब कोई बंदा जाए और उसको एक्सेस करे और वहां पे डेटाबेस के अंदर अगर वो एंट्री चेंज कर दे, 80 मार्क्स को 90 कर दे, तो ये चेंज हो जाएगी, ठीक है। अगर उसका बैकअप पड़ा हुआ है तो ज्यादा से ज्यादा एक बैकअप पड़ा होगा या दो बैकअप पड़े होंगे, तो वहां पे भी वो चेंज कर दी जाए तो जो है ना आप रिकॉर्ड को टेम्पर कर सकते हैं और करना आसान होगा, यानी इस तनाजर में बात कर रहा हूँ। मगर अगर हम ब्लॉकचेन की बात करें तो ब्लॉकचेन के अंदर जो आपका डेटाबेस की जो एंट्री है, यानी जो उस स्टूडेंट के मार्क्स हैं 80 मार्क्स, वो एक कंप्यूटर पे नहीं पड़े होंगे और एक लोकेशन पे नहीं पड़े होंगे या एक या दो बैकअप नहीं होगा, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर जितने भी कंप्यूटर्स हैं हर एक के पास वो ट्रांजेक्शन का रिकॉर्ड मौजूद होगा। तो अब आप एक कंप्यूटर पे जाके तो चेंज कर सकते हैं, दो कंप्यूटर पे चेंज कर लेंगे, 10 कंप्यूटर पे कर लेंगे, अपने मुल्क के हद तक कर लेंगे, मगर उन कंप्यूटर्स में उस रिकॉर्ड को कैसे चेंज करेंगे जो कि ज्योग्राफिकली दूसरे ममालिक के अंदर मौजूद है या दूसरी जगह में मौजूद है। तो इस वास्ते जो ट्रांजेक्शन हैं उनको चेंज करना बहुत मुश्किल है ब्लॉकचेन सिस्टम के अंदर, अनटिल एंड अनलेस आप 51% से ऊपर कंप्यूटर्स पे अपना कंट्रोल कर लें और फिर आप कंसेंसस रीच करें और फिर आप उस रिकॉर्ड को जो है ना एज अ चेंज रिकॉर्ड के तौर पे कंसीडर कर सकते हैं। फिर इस तरीके से एक फीचर है इसका, एक करेक्टरिस्टिक है नॉन रेप्यूडिएशन, जिसका मतलब यह है कि जब मैंने एक ट्रांजेक्शन की, एक सर्टेन आईडी मुझे मिल गई, तो अब मैं उसको डिसओन नहीं कर सकता कि नहीं जी ये ट्रांजेक्शन मैंने नहीं की, नहीं मैं उसको डिसओन नहीं कर सकता क्योंकि वो कैप्चर हो चुकी है, वो सेव हो चुकी है और ब्लॉकचेन चूंकि इम्यूटेबल है, उसको चेंज नहीं किया जा सकता, तो मैं उसको डिसओन नहीं कर सकता। इस तरीके से ऑडिटेबिलिटी बहुत आसान हो जाती है कि किसी भी ट्रांजेक्शन को ट्रेस करना लेजर के अंदर बहुत आसान हो जाता है। तो ये कुछ ऐसे करेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि ब्लॉकचेन को मुमताज करते हैं डेटाबेस सिस्टम्स के साथ, और ये वो फीचर्स हैं जो कि जिसकी वजह से ब्लॉकचेन इतना ज़्यादा मकबूल है पूरी दुनिया के अंदर डिफरेंट एप्लीकेशंस के अंदर। अब ब्लॉकचेन के अंदर ओवरव्यू होता क्या है, बेसिकली सिंपल मैं आपको तरीका का बता देता हूँ। उसमें होता यह है कि आपने अपना अकाउंट खोला ब्लॉकचेन के अंदर, लेट्स से बिटकॉइन के अंदर खोला या इथेरियम के अंदर खोला, उसके बाद आप कोई ट्रांजेक्शन इनिशिएट करते हैं, आपने वो ट्रांजेक्शन इनिशिएट की तो वो ट्रांजेक्शन जो है वो ट्रांजेक्शन वैलिडेट होने के लिए जाएगी।
जब वो वैलिडेट हो जाएगी और वेरीफाइड हो जाएगी तो फिर उसके बाद वो ब्लॉक का एक हिस्सा बन जाएगी, और उसके बाद जो ब्लॉक का जो बेसिकली ब्लॉक को ऐड करने के लिए ब्लॉकचेन के अंदर डिफरेंट माइनिंग नोड्स होंगी, जो कि मैम पूल से यानी मेमोरी पूल के अंदर जो डिफरेंट ब्लॉक्स आए होंगे, ट्रांजेक्शन आई होंगी, उनको कंसेंसस के जरिए से हल करने की कोशिश करेंगे। तो जो माइनर नोड उस कंसेंसस प्रोसेस के जरिए से जो है जीत गया, ठीक है, वो उस ब्लॉक को ब्लॉकचेन का हिस्सा बना देगा, और इस तरीके से ब्लॉकचेन जो आपकी ट्रांजेक्शन है वो एक ब्लॉक लेजर का हिस्सा बन जाएगी, और इस तरीके से ये पूरी साइकिल कंप्लीट होती है। अब इसके अंदर बहुत डिटेल है टेक्निकल, मगर ये खुलासे के तौर पे कि कोई भी ट्रांजेक्शन जब हम ब्लॉकचेन सिस्टम के अंदर ऐड होती है तो वो पहले वेरीफाई होती है, उसके बाद माइनर नोड्स माइनिंग प्रोसेस करते हैं, माइनिंग प्रोसेस के अंदर अगर वो माइनिंग प्रोसेस विन कर गए तो वो ब्लॉक जो है ब्लॉकचेन का हिस्सा बन जाती है, और इस तरीके से आगे मल्टीपल ट्रांजेक्शंस ऐड होती रहती हैं। जो कोर कंपोनेंट्स हैं ब्लॉकचेन सिस्टम के अंदर, उसमें पहली चीज तो ट्रांजेक्शंस है। ट्रांजेक्शंस बेसिकली जैसा ने बताया कि कोई भी एसेट्स हो सकता है, ठीक है, उसको आप एज अ ट्रांजेक्शन के तौर पे शो कर सकते हैं। लाजमी नहीं है कि आप पैसे को ही एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करें, आप उसके अलावा कोई कमोडिटी है, कोई एसेट्स है, उसको भी ट्रांजेक्शन के तौर पे कंसिडर कर सकते हैं। फिर आपके पास एक कंसेंसस मैकेनिज्म है, कंसेंसस एल्गोरिथम है, जो कि डिपेंड करता है ब्लॉकचेन की टाइप पे। मैं अगली स्लाइड्स में आपको बताऊंगा कि ब्लॉकचेन की डिफरेंट टाइप्स होती हैं, तो ब्लॉकचेन की टाइप के हिसाब से कंसेंसस एल्गोरिथम काम करता है और डिफरेंट भी होता है। और कंसेंसस एल्गोरिथम का काम यह है कि वो आपके ब्लॉक को, आपकी ट्रांजेक्शन को वेरीफाई करे और उसको ब्लॉकचेन का हिस्सा बनाए, और कंसेंसस मैकेनिज्म चूंकि एक हैवी प्रोसेस होता है उसके जरिए से वो जो है ना इंसेंटिव हासिल करता है। फिर आपका एक लेजर है जो सिक्योर्ड लेजर है, जो कि काम करता है एसिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफिक एल्गोरिथम्स के जरिए से, जिसमें पब्लिक प्राइवेट की का कॉम्बिनेशन होता है, आपके पास हैशिंग होती है, ये काफ़ी सारी कॉम्प्लेक्स क्रिप्टोग्राफिक एल्गोरिथम्स के अंदर यूज होते हैं डिफरेंट स्टेजेस के अंदर, फिर आपकी जो है ना ब्लॉकचेन को सिक्योर बनाया जाता है। अब इसको मिसाल के तौर पर आप इस तरह समझ लें कि देखें, जब हम कोई ट्रांजेक्शन, जब कोई रिकॉर्ड हम ऐड करते हैं डेटाबेस सिस्टम के अंदर, तो हम उसको उस पर हैशिंग फंक्शन नहीं लगा रहे होते, उसको सिक्योर नहीं कर रहे होते, जस्ट डेटाबेस सिस्टम की अपनी सिक्योरिटी होती है। एक मरतबा हमने उसको पास कर लिया तो फिर हम कोई भी रिकॉर्ड को मॉडिफाई, डिलीट या इंसर्ट कर सकते हैं, जबकि ब्लॉकचेन के अंदर हर स्टेज पे हमें बहुत सारे सिक्योरिटी फीचर से गुजरना पड़ता है, तो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स किस्म की या बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग किस्म की सिक्योरिटी होती है ब्लॉकचेन सिस्टम के अंदर। ब्लॉकचेन सिस्टम को हम बुनियादी तौर पे तीन बड़ी कैटेगरीज के अंदर क्लासिफाई कर सकते हैं, पब्लिक ब्लॉकचेन, प्राइवेट ब्लॉकचेन और कंसोर्शियम ब्लॉकचेन। पब्लिक ब्लॉकचेन सिस्टम वो होते हैं जो कि पूरी दुनिया में अवेलेबल होते हैं और कोई बंदा भी उसका हिस्सा बन सकता है, कोई बंदा भी उसमें ट्रांजेक्शन कर सकता है और किसी की डोमिनेंसी नहीं होती। अब की जो बिटकॉइन ब्लॉकचेन है या इथेरियम ब्लॉकचेन है, ये पब्लिक ब्लॉकचेन सिस्टम है, आप इनमें से कभी भी जब भी चाहें अपना अकाउंट खोल सकते हैं, कोई भी ट्रांजेक्शन को आप देखना चाहें तो आप उसको चेक कर सकते हैं कि कहां से कहां ट्रांजेक्शन हुई, तो फुल आपके पास लिबर्टी होती है, आप ऑडिट कर सकते हैं, आप डिटेल्स देख सकते हैं। और ये जो पब्लिक ब्लॉकचेन सिस्टम होता है ये कम्प्लीटली डिसेंट्रलाइज होता है, इसमें कोई सेंट्रल एंटिटी नहीं होती जो कि मैनेज कर रही हो इस पूरे सिस्टम को। इसके बिल्कुल अपोजिटली हमारे पास प्राइवेट ब्लॉकचेन है। प्राइवेट ब्लॉकचेन वो ब्लॉकचेन सिस्टम होता है जिसके अंदर हमारे पास ब्लॉकचेन के करेक्टरिस्टिक्स तो मौजूद होते हैं, मगर ये सेंट्रलाइज एंटिटी के तौर पे डील करता है, इसमें सेंट्रलाइज एंटिटी मौजूद होती है। मिसाल के तौर पे एक बैंक है, एक बैंक का सिस्टम है जो के ब्लॉकचेन यूज करता है, वो कहता है कि मैं ब्लॉकचेन के फीचर्स तो हासिल करना चाहता हूँ डेटाबेस के बिलमुकाबिल, मगर मैं नहीं चाहता कि बाहर के लोग मेरे अकाउंट्स को या मेरी ट्रांजेक्शन को देखें, और मैं पावर अपने पास रखना चाहता हूँ, तो वो भी ब्लॉकचेन को यूज कर सकता है और उसमें वो अपने पास पावर रखेगा सेंट्रल एंटिटी की, ताकि वो जो है मैनेज कर सके ब्लॉकचेन सिस्टम को। इसके इन बिटवीन हमारे पास कंसोर्शियम ब्लॉकचेन है। जो कंसोर्शियम ब्लॉकचेन है वो बेसिकली पार्शियली सेंट्रलाइज है, इसका मतलब यह है कि यहाँ पे कोई एक सेंट्रल एंटिटी नहीं होगी बल्कि मल्टीपल नोड्स होंगी जो कि आपस में कंसेंसस करके एक कंसोर्शियम चलाएंगी ब्लॉकचेन का। मिसाल के तौर पे हमारे पास ऑटोमोबाइल कंपनीज हैं जो कि ये चाहती हैं कि यार हम गाड़ियों की खरीदो फरोख का रिकॉर्ड रखें, और कोई भी बंदा उसकी लाइसेंसिंग से लेकर उसकी उसको सेल आउट या बाय आउट करने से लेकर
उसको उसकी रेंटिंग तक हर प्रोसेस, या मैन्युफैक्चरिंग से लेकर उसकी सप्लाई चेन मैनेजमेंट से लेकर उसकी जो है बेचने तक, हर चीज़ को हम रेगुलेट करें और मैनेज करें। तो ऑटोमोबाइल कंपनीज आपस में कॉन्सोर्शियम बना सकती हैं, और वो कॉन्सोर्शियम में जो हर कंपनी अपने रिप्रेजेंटेटिव के जरिए से कंसेंसस एल्गोरिथम में कंसेंसस को रेगुलेट कर सकती हैं। तो ये बुनियादी डिफरेंस है ब्लॉकचेन सिस्टम का। पब्लिक ब्लॉकचेन सिस्टम तो हमारे पास बिटकॉइन और इथीरियम आ गए। कॉन्सोर्शियम ब्लॉकचेन के अंदर मैंने आपको बताया कि एक कॉन्सोर्शियम मिलके कंपनीज का वो एक कॉन्सोर्शियम बना ले और ब्लॉकचेन को रेगुलेट कर ले, और प्राइवेट ब्लॉकचेन बिल्कुल सेपरेट एक ब्लॉकचेन हो जाएगी जिसके अंदर सेंट्रल एंटिटी आ जाएगी। जो ब्लॉकचेन है उसके अंदर, उसको हम क्यों इतना ज्यादा कहते हैं कि ये इतनी स्ट्रांग है, उसकी वजह ये है कि इसके अंदर क्रिप्टोग्राफी बहुत हैवीली यूज होती है। इसके अंदर हमारे पास हैश फंक्शंस यूज होते हैं, हमारे पास कंसेंसस एल्गोरिथम है, उसके अंदर अपनी सिक्योरिटी होती है, प्रूफ ऑफ वर्क, प्रूफ ऑफ स्टैक। तो ये दो बेसिक एल्गोरिथम है, मगर इसके अलावा भी काफी सारे कंसेंसस एल्गोरिथम है। फिर हमारे पास डिजिटल सिग्नेचर्स यूज होते हैं, पब्लिक प्राइवेट कीज यूज होती हैं। तो इन तमाम चीजों का मिक्सचर करके जब हम ब्लॉकचेन के साथ हम इस्तेमाल करते हैं, तो ब्लॉकचेन सिस्टम एक बहुत ही पावरफुल और सिक्योर सिस्टम बन जाता है इन कंपैरिजन विद डेटाबेस सिस्टम। अब ब्लॉकचेन के अंदर हमारे पास, उसको समझाने के लिए मैं लेयर्स के तौर पे आपको बताता हूँ कि लेयर्स हैं, कुछ लेयर्स हैं और हर लेयर का एक पर्टिकुलर काम है। लेयर्स के जरिए से हम आसानी से समझ सकते हैं कि ब्लॉकचेन किस तरीके से काम करता है। तो सबसे पहले तो हमें ये वर्टिकल लाइन जो आप यहाँ पे देख रहे हैं ये बता रही है कि हमारे पास डिफरेंट किस्म के ब्लॉकचेन हो सकती हैं, पब्लिक भी हो सकती है, प्राइवेट भी हो सकती है, कॉन्सोर्शियम भी हो सकती है। अब उसमें सबसे पहले हमारे पास एट द वेरी बॉटम, एट द हार्ड, हमारे पास हार्डवेयर लेयर होगी जिसके अंदर हमारे पास हमारा लैपटॉप, हमारा कंप्यूटर, हमारा मोबाइल फोन, ये भी ब्लॉकचेन नोड के तौर पे काम कर सकता है। इवन आईओटी डिवाइसेस भी ब्लॉकचेन नोड के तौर पे सर्व कर सकती हैं। तो वो जो भी हार्डवेयर हम इस्तेमाल कर रहे हो, उसकी जो भी कॉन्फिग्रेशन हो, जो भी करेक्टरिस्टिक्स हो, चाहे वो सीपीयू यूज कर रहा हो या जीपीयू हो या इसके अलावा कोई और फीचर्स हो, तो वो हार्डवेयर लेयर के अंदर आ जाएगा। फिर हमारे अंदर एक हमारे पास ब्लॉकचेन सिस्टम के अंदर डेटा ऑर्गेनाइजेशन एंड टोपोलॉजिकल लेयर है जो कि डिफरेंट किस्म की फंक्शंस को देखती है। मिसाल के तौर पे लेजर स्टोर कैसे होगा, यानी क्या हर नोड के पास कंप्लीट कॉपी लेजर की सेव होगी, या कुछ नोड्स जो हैं वो फुल नोड्स होंगी जिनके पास कंप्लीट कॉपी होगी, कुछ नोड जो हैं उनके पास पार्शियल कॉपी होगी, और हैशिंग कैसे होगी, डेटा को हम कैसे ऑर्डर करेंगे, क्या हम लीनियर लिंक्ड लिस्ट यूज करेंगे या डैग यूज करेंगे या कोई और डेटा स्ट्रक्चर यूज करेंगे, ऑफ चेन स्टोरेज होगी कि नहीं होगी, साइड चेन को कैसे देखा जाएगा, शार्डिंग कैसे होगी, ये डिफरेंट चीज़ों को हम डेटा ऑर्गेनाइजेशन और टोपोलॉजी लेयर पे देखते हैं। फिर हमारे पास नेटवर्क लेयर है और या ऑपरेटिंग सिस्टम लेयर है जो रिस्पॉन्सिबल होती है कम्युनिकेशन के ब्लॉकचेन के अंदर। इसके अंदर जो हमारा अंडरलाइन पीयर टू पीयर नेटवर्क है वो कैसे ऑर्गेनाइज होता है, कम्युनिकेशन कैसे होगी, कंसेंसस के लिए जो आपस में कम्युनिकेशन होगी वो कैसे होगी, पीयर डिस्कवरी कैसे होगी, राउटिंग कैसे होगी, ये तमाम चीज़ें नेटवर्क और ऑपरेटिंग सिस्टम लेयर की जिम्मेदारी है। फिर हमारे पास कंसेंसस लेयर है। कंसेंसस लेयर का काम यह है कि वो कंसेंसस डेवलप करे। अब डिपेंड करता है कि कौन सी टाइप ऑफ ब्लॉकचेन हम यूज कर रहे हैं। अगर हम पब्लिक ब्लॉकचेन यूज कर रहे हैं तो वहाँ पे प्रूफ ऑफ वर्क यूज होता है। इसके अलावा अगर हम कोई प्राइवेट ब्लॉकचेन यूज कर रहे हैं या कंसोर्शियम ब्लॉकचेन यूज कर रहे हैं तो उसके लिए अपने डेजिग्नेटेड कंसेंसस एल्गोरिथम है जो कि डिफरेंट फीचर्स पे काम कर रहे होते हैं। इसके अलावा फिर हमारे पास स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लेयर या वर्चुअलाइजेशन लेयर है जिसके अंदर हमारे पास कंपाइलर्स होंगे, डीवीएम डिस्ट्रीब्यूटेड वर्चुअल मशीन होंगी और स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स होंगे। इवन हम जो है ना क्लाउड पे भी ब्लॉकचेन के सिस्टम्स को यूज कर सकते हैं। और एट द एंड हमारे पास ऑन द टॉप एप्लीकेशन लेयर होगी जिसके अंदर हम मुख्तलिफ किस्म की एप्लीकेशंस को रन कर सकते हैं ब्लॉकचेन सिस्टम के अंदर। इसके अंदर क्रिप्टो करेंसी एक एप्लीकेशन है जैसे बिटकॉइन और इथीरियम। फिर हमारे पास डिफरेंट किस्म के जो है ना रिकॉर्ड मैनेजमेंट सिस्टम हो सकते हैं, वॉलेट्स हो सकते हैं, चेन कोड इथेरियम की जुबान में स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को कहा जाता है, आईओटी के एप्लीकेशंस हो सकती हैं, बेतहाशा एप्लीकेशंस हैं जो कि हम एप्लीकेशन लेयर पे डिजाइन कर सकते हैं। अब जैसे आपको एक मिसाल के तौर पर बताता हूँ कि ब्लॉकचेन आयरलैंड के अंदर जो ब्लॉकचेन का लैंडस्केप है वो ब्लॉकचेन एजुकेशन के अंदर भी यूज हो रहा है, डिफरेंट यूनिवर्सिटीज उसको यूज कर रही है। मिसाल के तौर पे आपका जो रिकॉर्ड मैनेजमेंट सिस्टम है, ये जो जो ट्रांसक्रिप्ट्स हैं उसके अंदर भी। फिर
इसके अलावा जो आपके एक्सचेंजेस होते हैं वहाँ पे भी यूज़ हो रहा है ब्लॉक चेन, सप्लाई चेन मैनेजमेंट के लिए, मोबाइल एप्लीकेशन के लिए, लीगल सिस्टम के लिए, लीगल सिस्टम के अंदर, इसके अलावा फिनटेक कंपनीज, कंसल्टिंग, AI के अंदर, मीडिया के अंदर, तो इनॉर्मस एप्लीकेशन हैं ब्लॉकचेन सिस्टम की जो के जहाँ पे वो यूज़ हो रहा है। तो क्रिप्टो करेंसी जस्ट इसका एक सेगमेंट है, इसके अलावा बेतहाशा जगहों पे ब्लॉकचेन को यूज़ किया जा सकता है क्योंकि ये डेटाबेस का फीचर प्रोवाइड करता है। ब्लॉकचेन के अंदर हम बात करते आए हैं माइनिंग की, तो माइनिंग बेसिकली एक प्रोसेस होता है जिसके जरिए से जो माइनर नोड्स होते हैं वो कंसेंसस प्रोसेस को कैरिड आउट करते हैं और वो बेसिकली क्या करते हैं, आपके पास एक फंक्शन होता है उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। अब जितना पावरफुल आपका हार्डवेयर होगा इतनी जल्दी आप जो है उसको उस पजल को सॉल्व करेंगे, प्रूफ ऑफ वर्क की मैं बात कर रहा हूँ, प्रूफ ऑफ वर्क कंसेंसस एल्गोरिथम के अंदर। तो उससे आपकी एनर्जी कंज्यूम होती है, अब ये एनर्जी इतनी अमाउंट में कंज्यूम होती है कि इससे जो है ना काफ़ी ज़्यादा जो है प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं एनवायरमेंट के लिए भी और ओवरऑल एनर्जी कंजम्पशन के लिए भी। तो उसके लिए बहुत सारे एफर्ट्स लिए गए हैं, कंसेंसस एल्गोरिथम को रीडिजाइन किया गया है, मिसाल के तौर पे प्रूफ ऑफ स्टेक कंसेंसस एल्गोरिथम है जिसके अंदर इस चीज़ का ख्याल नहीं रखा जाता, सिर्फ ये देखा जाता है कि आपके पास कितना स्टेक है, उस स्टेक के हिसाब से आप फिर माइनिंग जीतने की, माइनिंग प्रोसेस जीतने की आपकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। अब ये एक डिवाइस है एंट माइनर S9 जो बेसिकली एक बिटकॉइन माइनर है और ये स्पेसिफिकली डिज़ाइन किया गया है बिटकॉइन माइनिंग प्रोसेस के लिए, से ये भी बहुत ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करता है। तो ये माइनिंग प्रोसेस इस वजह से काफ़ी ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करता है क्योंकि इसके अंदर FPGA और डिफरेंट बोर्ड लगे होते हैं और ये जब आप एक साथ किसी माइनिंग फैसिलिटी के अंदर लगाते हैं और फिर ये पर्टिकुलर जो है हैश रेट के हिसाब से उसको सॉल्व करने की कोशिश करता है तो ये एनर्जी कंज्यूम करता है। और इन डिवाइसेस को जैसे CPUs को जब आप डेटा सेंटर्स में एक साथ रखते हैं तो वहाँ पे आपको कूलिंग सिस्टम चाहिए होता है, एयर कंडीशनिंग सिस्टम चाहिए होता है, आपको डस्ट लगानी पड़ती है, तो इसी तरीके से माइनिंग फैसिलिटी के अंदर आपको वो सारा यूनिट लगाने पड़ते हैं तो उससे फिर आपकी जो एनर्जी कंजम्पशन कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इस वास्ते से हम ये कहते हैं कि माइनिंग जो है माइनिंग प्रोसेस वो बहुत ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करती है। तो ये थोड़ा सा एक इंट्रोडक्शन था ब्लॉकचेन से मुताल्लिक, इसके अंदर और भी बहुत सारी डिटेल्स हैं उसको मैं स्किप करते हुए अब मैं कम्युनिकेशन नेटवर्क्स के बारे में आपको थोड़ा बताना चाहूँगा। तो कम्युनिकेशन नेटवर्क्स हमें से हर कोई यूज़ करता है, अब इन कम्युनिकेशन नेटवर्क्स के अंदर हम इंटरनेट भी यूज़ करते हैं, इंटरनेट के साथ साथ हम GPS सिस्टम भी यूज़ कर रहे हैं, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, हम अपनी गाड़ी में जा रहे हैं तो रास्ते निकाल रहे हैं, शॉर्टेस्ट पाथ निकाल रहे हैं, हम मोबाइल फोन सेलुलर सिस्टम्स यूज़ करते हैं, हम डिफरेंट किस्म के सेंसर नेटवर्क्स यूज़ कर रहे होते हैं। अगर आप एडवांस कंट्रीज़ के अंदर चले जाएं तो वहाँ पे बहुत सारे सेंसर सिस्टम्स लगे होते हैं जो कि फैसिलिटेट कर रहे होते हैं आपकी जो है सिटी लाइफ को। आपके पास सैटेलाइट नेटवर्क, कम्युनिकेशन नेटवर्क है, ऑप्टिकल नेटवर्क है, वाईफाई नेटवर्क है, तो बेतहाशा किस्म के आपके पास कम्युनिकेशन नेटवर्क्स हैं जिनको आप अपनी डेली लाइफ के अंदर यूज़ कर रहे होते हैं। अब इन कम्युनिकेशन नेटवर्क्स को हम बुनियादी तौर पर दो ब्रॉड कैटेगरीज के अंदर डिवाइड कर सकते हैं, वायर्ड नेटवर्क्स और वायरलेस नेटवर्क। तो वायर्ड नेटवर्क वो होते हैं जिसके अंदर हम वायर्ड मीडियम यूज़ कर रहे होते हैं, जबकि वायरलेस नेटवर्क वो होते हैं जिसके अंदर कोई वायर नहीं होता, जैसे मोबाइल फ़ोन हो गया या वाईफाई हो गया। अब ये जो वायरलेस नेटवर्क है, मैं फोकस करूँगा वायरलेस नेटवर्क पर और उसकी एप्लीकेशन ब्लॉकचेन के अंदर। ये वायरलेस नेटवर्क्स हैं, अब वायरलेस नेटवर्क के अंदर अगर हम रेडियो सुन रहे हैं तो हम AM या FM डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज पे अपने आप को ट्यून करेंगे और जो है ना हमें सिग्नल रिसीव होंगे और हम FM या AM रेडियो के सिग्नल्स रिसीव करते हुए उस पर्टिकुलर चैनल को देख रहे होंगे। अगर हम टेलीविजन देख रहे हैं तो टेलीविजन पे हम पर्टिकुलर चैनल को हॉप करते हैं, पर्टिकुलर चैनल पे का बटन दबाते हैं और फिर हम हमारा जो टेलीविजन सेट है वो फिल्टर्स को और हार्डवेयर को जो कि हमारे पास टेलीविजन के अंदर मौजूद है उसको उस पोजीशन पे रखता है और फिर हम वो फ्रीक्वेंसी के सिग्नल रिसीव करते हुए उन चैनल्स को देख रहे होते हैं। इस तरीके से जब हम अपने यानी गैराज डोर को या अपनी चाबी से अपनी गाड़ी को जब हम ओपन करते हैं दरवाजे को तो भी हम एक वायरलेस टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रहे होते हैं। इसके अलावा ब्लूटूथ, अगर हैंड फ्री हमने लगाया हुआ तो ब्लूटूथ यूज़ कर रहे हैं, हम वाईफाई यूज़ कर रहे हैं तो ये या मोबाइल फोन यूज़ कर रहे हैं, ये तमाम जो है वायरलेस
टेक्नोलॉजीज हैं जो कि डिफरेंट वायरलेस स्टैंडर्ड्स को यूज़ कर रहे होते हैं. कुछ स्पेसिफिकली डिज़ाइन किए गए हैं बहुत अच्छी तरह से काम करने के अंदर, इंडोर इन्वायरमेंट के अंदर, कुछ बाहर भी आराम से काम करते हैं, और कुछ दोनों जगहों पे इंडोर और आउटडोर अच्छी तरीके से काम कर रहे होते हैं. अब आप ये देखें कि ये जितने भी वायरलेस कम्युनिकेशन सिस्टम्स हैं ये एक पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी बैंड को इस्तेमाल कर रहे होते हैं. ये फ्रिक्वेंसी बैंड जैसे FM है तो 66 से लेकर 108 मेगाहर्ट्ज़ तक का फ्रिक्वेंसी बैंड को यूज़ कर रहा है. इसी तरीके से वाईफाई है तो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ या 5 गीगाहर्ट्ज़ या 60 गीगाहर्ट्ज़ पे वो काम कर रहा है. जो हमारे पास GSM है वो 700 से लेकर 2600 मेगाहर्ट्ज़ को यूज़ कर रहा है, डिपेंडिंग अपॉन कि किस रीजन के अंदर आप मौजूद हैं. तो इस तरीके से ये जितने भी वायरलेस स्टैंडर्ड्स हैं वो एक पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी बैंड को यूज़ करते हैं. और ये जो फ्रिक्वेंसी बैंड है बेसिकली इसको हम वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम कहते हैं. और ये वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम एक नेचुरल रिसोर्स है, जैसे कि पेट्रोल है, गैस है, और मुख्तलिफ किस्म की मादनियात हैं, मुख्तलिफ किस्म की जो है धातें हैं. इस तरीके से ये वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम भी एक जो है नेचुरल रिसोर्स है. अब ये वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम अगर आप देखें तो हमारे पास डिफरेंट किस्म के जो है स्पेक्ट्रम बैंड जो है रेडिएशन मौजूद हैं, जिसमें रेडियो वेव भी हैं, माइक्रोवेव भी हैं, इंफ्रारेड भी है, विजिबल लाइट भी है, एक्सरेज भी हैं, गामा रेज भी हैं. हम एक्सरेज को एक्सरेज के लिए यूज़ करते हैं, माइक्रोवेव के लिए माइक्रोवेव जो हमारे पास होता है उसके अंदर हम यूज़ कर रहे होते हैं. जो मैं यहाँ पे फोकस कर रहा हूँ वो रेडियो वेव्स पे फोकस कर रहा हूँ. तो वायरलेस रेडियो वेव्स बेसिकली जिस पे हम कम्युनिकेशन नेटवर्क चला रहे होते हैं. इसके अलावा भी हमारे पास ऐसे स्पेक्ट्रम बैंड में मौजूद हैं वेव्स जिस पे हम कम्युनिकेशन कर सकते हैं. मिसाल के तौर पे विजिबल लाइट कम्युनिकेशन, तो इंफ्रारेड के जरिए से भी आप कम्युनिकेशन कर रहे होते हैं, विजिबल लाइट के जरिए से भी कम्युनिकेशन कर रहे होते हैं, मगर अभी हम वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम पे फोकस कर रहे हैं. तो ये वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम का बैंड अगर हम इसको देखें तो बुनियादी तौर पे ये कुछ किलोहर्ट्ज़ से शुरू होके मेगाहर्ट्ज़, गीगाहर्ट्ज़, टेराहर्ट्ज़ तक जाता है. इस वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम को हम दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, लाइसेंस बैंड और अनलाइसेंस बैंड. लाइसेंस बैंड वो होगा जो कि हुकूमत जो है वो बेचेगी और फिर डिफरेंट टेलीकम्युनिकेशन कंपनीज उस पर अपने कम्युनिकेशन नेटवर्क डिज़ाइन करेंगी और फिर हम उसको यूज़ कर सकते हैं. मिसाल के तौर पे हमारे पास PTA है, पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी, जो कि रेगुलेटर है इस वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम का, जो कि ओन करता है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का ये ज़ेली इदारा ये ओन करता है, रेगुलेट करता है. अब अगर पाकिस्तान के अंदर किसी ने भी कोई नया मोबाइल नेटवर्क बनाना है, इस्टेब्लिश करना है, कोई नई कंपनी खोलनी है, तो उसको PTA से इजाज़तनामा लेना पड़ेगा और उसको जो है वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम का पोर्शन खरीदना पड़ेगा, जो कि करोड़ों रुपए में जो है PTA बेचता है, उसका ऑप्शन होता है और करोड़ों रुपए के अंदर वो बिकता है. फिर उसके बाद वो नेटवर्क डिज़ाइन कर सकता है अपना टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क. इसी तरीके से PTA ने डिफाइन किया हुआ है कि भाई कौन कौन से पोर्शन हैं जो वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम के जिनको आम पब्लिक मुफ्त में यूज़ कर सकती है, और ये जो पोर्शन है स्पेक्ट्रम का इसको जो है ये मिलिट्री पर्पज़ के लिए है, ये जो पोर्शन है ये एजुकेशन के लिए है, ये जो पोर्शन है ये TV ब्रॉडकास्टिंग के लिए है, ये जो पोर्शन है ये जो है रेडियो के लिए है, ये सैटेलाइट कम्युनिकेशन के लिए. तो PTA ने डिफाइन किया हुआ है और PTA को पीछे से FCC बेसिकली फीड करती है. FCC ने पूरी दुनिया को ये बताया हुआ है कि भाई हम कैसे जो है ना वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम को कम्युनिकेशन मैनेज करेंगे या रेगुलेट करेंगे, उन्होंने बता दिया गया है. और फिर फाइन ग्रेन डिटेल हर हुकूमत के पास छोड़ दिया कि वो जैसे भी उसको स्पेक्ट्रम को यूज़ करना चाहें. तो बुनियादी तौर पे ये जो PTA है इसने बता दिया कि कौन सा लाइसेंस बैंड है और कौन सा अनलाइसेंस बैंड है. अनलाइसेंस बैंड को हम ISM बैंड भी कहते हैं, इंडस्ट्रियल, साइंटिफिक या मेडिकल बैंड. और इसके अंदर हम जैसे वाईफाई नेटवर्क हो गया, ब्लूटूथ हो गया, ये हम यूज़ कर रहे होते हैं, कॉर्डलेस फोन्स हो गए, या NFC डिवाइसेस हो गए, या आपके गैराज डोर ओपनर्स हो गए, ये सारे फ्री ऑफ कॉस्ट हम अनलाइसेंस बैंड पे हम यूज़ कर रहे होते हैं. जो लाइसेंस बैंड है इसके अंदर कोई भी टेलीकॉम कंपनी का जो फ्रीक्वेंसी बैंड है, जैसे यूफोन हो गया या मोबिलिंक हो गया या वालिद हो गया, ये सारे लाइसेंस बैंड हैं. अगर हमने इन फ्रीक्वेंसी बैंड्स को यूज़ करना है और इस पर कम्युनिकेट करना है तो हमारे पास सिम होना चाहिए, और सिम हम वो पैसे दे के खरीदेंगे, फिर हम ये लाइसेंस वाले हमें अलाउ करेंगे. अगर हम इसके बजाय खुद ही कोई नेटवर्क इनकी फ्रीक्वेंसी बैंड पे बनाना शुरू करें तो PTA जो है उसको मॉनिटर करेगा और फिर हमारे खिलाफ तादीबी कार्रवाई हो जाएगी. इस तरीके से कुछ पोर्शन है स्पेक्ट्रम बैंड का जो कि मिलिट्री पर्पसेस के लिए स्पेसिफिकली रखा गया है.
वो जब किसी मुल्क की फौज कम्युनिकेट करती है तो डेफिनेटली वो आम नेटवर्क पे कम्युनिकेट नहीं कर रही होती, उनके लिए एक अलग से कम्युनिकेशन नेटवर्क होता है, तो उनके लिए एक अलग से जो है ना फ्रीक्वेंसी बैंड्स मुख्तस कर दिए जाते हैं, और ये बेसिकली सिग्नल्स कोर होता है किसी भी फौज के अंदर, सिग्नल्स कोर जो कि इसको देख रहा होता है। और सिग्नल्स कोर की जिम्मेदारी होती है कि तमाम जो मिलिट्री कम्युनिकेशंस हैं उनको वो मैनेज करे। तो आप देखें जो भी कम्युनिकेशन होती है, मिलिट्री ऑपरेशन जितने भी होते हैं, चाहे वो बर्ली और बहरी फौज के दौरान कोऑर्डिनेशन हो, या बर्ली और फजाई फौज के दौरान कोऑर्डिनेशन हो, या कोई सीक्रेट कम्युनिकेशन हो, वो सारी सिग्नल्स कोर उसको डील कर रही होगी। फिर जब आप किसी दुश्मन के इलाके में जाते हैं तो वहां पे भी आपको कम्युनिकेशन करनी पड़ी होती है। ऐसा नहीं होता कि दुश्मन आपके लिए पूरा नेटवर्क बना के रखता है और कहता है ये जी ये लीजिए जी ये नेटवर्क आप हमारा इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं। तो सिग्नल्स कोर की जिम्मेदारी होती है कि वो जाके वहां पे पूरा नेटवर्क स्टेब्लिश करें। तो अब मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि ये जो वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम है, ये 5G के लिए इसका ऑप्शन हो रहा था जर्मनी के अंदर, तो 6.55 बिलियन यूरो का एक छोटा सा पोर्शन सेगमेंट का वो बिका। तो इतना महंगा होता है ये छोटा सा पोर्शन वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम का। और पीटीए भी जब कोई स्पेक्ट्रम ऑक्शन करती है पोर्शन, तो वो करोड़ रुपए के अंदर वो पोर्शन बिक रहा होता है। अब ये एक मैप है, ये मैप है बेसिकली यूएसए का, एफसीसी फेडरल कम्युनिकेशन कमीशन। इसके अंदर इसको आप खुद भी डाउनलोड करके देख सकते हैं, मगर जस्ट आपको एक छोटा सा ओवरव्यू देने के लिए कि ये स्पेक्ट्रम पोर्शन शुरू से अगर आप देखेंगे तो ये किलो हर्ट्स फ्यू हर्ट्स से शुरू हो रहा है, किलो हर्ट्स मेगाहर्ट्स गीगाहर्ट्स तक जा रहा है। और शुरू शुरू में ये जो शुरू के रॉज हैं इसमें ये डिफरेंट कलर्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि एक पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी इस पर यूज की जा रही है, एक पर्टिकुलर स्टैंडर्ड यूज किया जा रहा है। मिसाल के तौर पर टीवी ब्रॉडकास्टिंग यूज की जा रही है या रेडियो ब्रॉडकास्टिंग हो रही है। इस तरीके से जो नीचे के पोर्शन है उसमें सेटेलाइट कम्युनिकेशन भी है, सेलुलर कम्युनिकेशन भी है, ISM बैंड भी है। तो इस तरीके से ये वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम की एलोकेशन होती है। इस एलोकेशन को हम ये कहते हैं कि ये फिक्स स्पेक्ट्रम एलोकेशन है। ये क्या है? फिक्स स्पेक्ट्रम एलोकेशन। अब जब ये फिक्स स्पेक्ट्रम एलोकेशन हो जाती है, इसके अपने कुछ नतायज होते हैं जो कि आगे मैं आपको बताऊंगा। ये वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम मैप है यूके का, ऑफकॉम का, कि किस तरीके से उन्होंने डिफरेंट पोर्शन ऑफ द स्पेक्ट्रम मुख्तलिफ कामों के लिए असाइन किए हुए हैं। इस तरीके से ये आयरलैंड का कॉमरेक का स्पेक्ट्रम मैप है जिसके अंदर उन्होंने बताया हुआ है कि कौन कौन से स्पेक्ट्रम पोर्शन हम किन पर्पस के लिए इस्तेमाल करेंगे। अब ये जो वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम है इसका एक बिहेवियर है, अगर हमें वो बिहेवियर समझ में आ जाए तो हमें समझ में आ जाएगा कि वायरलेस कम्युनिकेशन सिस्टम काम कैसे। तो इस ग्राफ को अगर तो इस ग्राफ में एक्स एक्सिस पे हमारे पास रेडियो फ्रिक्वेंसीज हैं, किलो हर्ट्स मेगाहर्ट्स गीगाहर्ट्स और टेराहर्ट्स, जबकि वाई एक्सिस पे उनकी छोटी वैल्यू दरमियानी वैल्यू और हायर वैल्यूज हैं। तो सबसे पहले हम ये जो लाल बार है उसकी बात करते हैं, ये रिप्रेजेंट करता है कवरेज एरिया। तो जब हम लोअर फ्रिक्वेंसीज पे होंगे किलो हर्ट्स पे, तो हमारा जो सिग्नल है उसका जो कवरेज एरिया होगा यानी सिग्नल जो ट्रेवल करेगा वो 50 किलोमीटर 60 किलोमीटर इतनी दूर तक हमारा सिग्नल जाएगा। तो किलो हर्ट्स पे यानी लोअर फ्रिक्वेंसी पे कवरेज एरिया जो होता है वो ज्यादा होता है। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसको इस तरह से बनाया है सिस्टम को, वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम को। तो आप देखेंगे कि जितना भी ये जो टीवी ब्रॉडकास्टिंग स्टेशन होते हैं या रेडियो ब्रॉडकास्टिंग स्टेशन हैं, इनके जो टावर हैं वो कई कई किलोमीटर्स बाद, 20 किलोमीटर 40 किलोमीटर बाद लगे होते हैं। क्यों? क्योंकि वो लोअर फ्रिक्वेंसीज पे ऑपरेट कर रहे होते हैं। जो टीवी कम्युनिकेशन है या रेडियो कम्युनिकेशन है वो लोअर फ्रिक्वेंसीज पे ऑपरेट करती है, तो इसकी वजह से उनका सिग्नल दूर तक ट्रेवल करता है। जब वो दूर तक ट्रेवल करता है, कवरेज एरिया दूर तक होता है, तो हमें जो टावर्स हैं, रेडियो टावर्स, टीवी ब्रॉडकास्टिंग यूनिट्स या रेडियो ब्रॉडकास्टिंग यूनिट्स, वो बहुत दूर दूर बाद लगाने पड़ते हैं। तो इससे हमारी कॉस्ट कम हो जाती है और सिग्नल दूर तक ट्रेवल करता है, मगर इसमें जो बैंडविड्थ होती है वो कम होती है क्योंकि लोअर फ्रिक्वेंसी पे है। इसी तरीके से जब हम ट्रांसमिट पावर की बात करें तो लोअर लोअर फ्रिक्वेंसी पे ट्रांसमिट पावर हमें ज्यादा चाहिए होती है क्योंकि सिग्नल को दूर तक ट्रेवल करना होता है, दूर तक जाना होता है, तो हमें ज्यादा पावर के साथ सिग्नल को भेजना पड़ता है। इस तरीके से जो पावर हमारी कंज्यूम होती है वो भी ज्यादा होती है। तो इसी तरीके से अगर हम देखें, जैसे जैसे हम हायर फ्रिक्वेंसीज पे जाएंगे तो जो हमारा कवरेज एरिया है वो कम होता चला जाता है। तो मिसाल के तौर पे जब आप फोन यूज कर रहे होते हैं तो वो 10 किलोमीटर 15 किलोमीटर बाद आपके टावर्स लगे होते हैं मोबाइल कम्युनिकेशन के। फिर जब आप गीगाहर्ट्ज बैंड यूज कर रहे होते हैं, लेट्स से 2.4 गीगाहर्ट्ज वाईफाई, आप
एरिया डिक्रीज होगा, हमारी ट्रांसमिट पावर डिक्रीज होगी, हमारी पावर कंजम्पशन भी डिक्रीज होगी, क्योंकि हायर फ्रीक्वेंसीज पे हमारे सिग्नल को इतना ज्यादा ट्रेवल नहीं करना होता, हमें इतनी ज्यादा ट्रांसमिट पावर नहीं चाहिए होती और इतनी ज्यादा पावर कंज्यूम भी नहीं होती। अब इसके बिल मुकाबले जो बैंडविड्थ है वो बिल्कुल टोटली अपोजिट बिहेवियर शो करती है। लोअर फ्रीक्वेंसीज पे जो बैंडविड्थ होती है बहुत कम होती है, ठीक है, रेडियो या टेलीविजन आपके जो सिग्नल होते हैं वो बहुत कम बैंडविड्थ के साथ ऑपरेट कर रहे होते हैं। फिर जब आप मेगाहर्ट्ज पे जाते हैं तो आपकी मोबाइल फोन कम्युनिकेशन हो रही होती है, जिसके अंदर आप आपकी जो बैंडविड्थ है थोड़ी बढ़ जाती है, फिर गीगाहर्ट्ज पे और ज्यादा बढ़ जाती है और टेराहर्ट्ज पे और ज्यादा बढ़ जाती है। तो अब ये जो वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम है इसमें प्रॉब्लम ये है कि अगर मैं आपसे ये पूछूं कि जी हमने 5G सिस्टम डिजाइन करना है, तो 5G सिस्टम में अभी 4G हमारे पास चल रहा है, मिसाल के तौर पे 5G डिजाइन करना है तो 5G में क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए? हमारी रिक्वायरमेंट ये होगी कि जी हमें ज्यादा से ज्यादा बैंडविड्थ मिले, मैं क्लिक करूं और टेराबाइट्स ऑफ डाटा जो है ना वो डाउनलोड हो जाए, या मुझे वीडियो स्ट्रीमिंग बहुत ही अच्छी चाहिए। तो मेरी ख्वाहिश होगी कि मैं 4G को रिप्लेस करूँ 5G से या 6G से, और रिप्लेस करने के बाद जो मुझे बेनिफिट मिले वो इन टर्म्स ऑफ हायर बैंडविड्थ मिले या डिले मिले, लेस डिले मिले, मेरी जो कन्वर्जेशन है वो विदाउट डिले के आप तक पहुंचे या डाटा बहुत ही कम टाइम में ट्रांसफर हो जाए, तो मैं बैंडविड्थ को बढ़ाना चाहूंगा। अब बैंडविड्थ को बढ़ाने के लिए अगर मैं टेराहर्ट्ज पे जाके 5G का नेटवर्क एस्टेब्लिश करता हूँ, तो मतलब ये हुआ कि बैंडविड्थ तो मुझे टेरा बाइट्स के हिसाब से मिल जाएगी, बहुत हायर बैंडविड्थ मिल जाएगी, मगर मुझे अपना टावर जो है जो BTS है, बेस ट्रांसीवर स्टेशन, वो कुछ मीटर बाद लगाना पड़ेगा, जो कि फिजिबल ही नहीं है, क्योंकि उसकी डिप्लॉयमेंट कॉस्ट भी होती है, इक्विपमेंट कॉस्ट भी होती है, उसके ऑपरेशन कॉस्ट भी होती है, बहुत सारी कॉस्ट बढ़ जाती है, और उस रेडिएशन की वजह से इतना पॉसिबल भी नहीं है कि हर हर कुछ मीटर बाद जो है ना वो डिप्लॉय कर दिया जाए। फिर अगर मैं गीगाहर्ट्ज पे जाऊंगा तो फिर 100 मीटर या 200 मीटर बाद मुझे डिप्लॉय करना पड़ेगा, तो फिर मेरे पास चांस बचता है कि मैं मेगाहर्ट्ज पे ही जाऊं। तो मेगाहर्ट्ज पे तो ऑलरेडी जो है 4G ऑपरेट कर रहा है, 3.5G या 3G ऑपरेट कर रहा है, तो बैंडविड्थ तो मुझे फिर वही मिलेगी। तो ये एक वो क्वेश्चन है जिसको साइंसदान सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से 5G सिस्टम नेचर को तो बाईपास नहीं कर सकते, तो नेचर के रूल्स के अंदर रहते हुए भी वो डिफरेंट किस्म की एक्सेस टेक्निक्स, डिफरेंट किस्म की मॉड्यूलेशन टेक्निक्स को इस्तेमाल करते हुए फर्दर ऑप्टिमाइज कर रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा जो है ना बैंडविड्थ को हासिल किया जा सके और कम से कम जो है ना आपकी उसमें पावर कंजम्पशन हो। तो ये वो करेक्टरिस्टिक्स हैं बिहेवियर वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम का, जो कि जो है इन प्रिंसिपल चलता है, गवर्न करता है किसी भी वायरलेस सिस्टम को। अब ये जो वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम है, जैसे मैंने पहले बताया कि ये फिक्स्ड स्पेक्ट्रम असाइनमेंट होती है और फिक्स तरीके से इसको असाइन कर दिया जाता है। आपने मैप्स देखे, USA का मैप देख लिया, आपने UK का मैप देख लिया, आयरलैंड का मैप देख लिया डिफरेंट पर्पस के लिए, मगर अब अगर हम जाके चेक करें तो लाजमी नहीं है कि हर वक्त वो फ्रिक्वेंसी बैंड जो असाइन किया गया है, जिसका ऑप्शन किया गया है, वो इस्तेमाल हो रहा हो। तो FCC ने कुछ एक्सपेरिमेंट्स कंडक्ट किए 2006 के अंदर या उससे पहले, और उन्होंने देखा कि भाई कुछ पोर्शन ऑफ स्पेक्ट्रम है वो कुछ वक्त बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है और कुछ वक्त बहुत कम इस्तेमाल हो रहा है। तो इसको उन्होंने कहा कि इस इनएफिशिएंसी को हमें जो है ना एड्रेस करना चाहिए। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं उल्टे हाथ में, यहाँ पे ये जो ग्रीन लाइन है ये आपकी स्पेक्ट्रम यूजेज को बता रहा है कि यहाँ पे स्पेक्ट्रम यूज हो रहा है, ये वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम यूज हो रहा है, यहाँ पे स्पेक्ट्रम यूज नहीं हो रहा। तो जहाँ पे स्पेक्ट्रम यूज नहीं हो रहा, ये बेसिकली आप एक नेचुरल रिसोर्स को ज़ाया कर रहे हैं। वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम को जो आप इस्तेमाल नहीं कर रहे तो आप ज़ाया कर रहे हैं, इन अ सेंस कि आप उस पर कोई कम्युनिकेशन नहीं कर रहे। तो इस पोर्शन को जो कि जिसपे वायरलेस सिग्नल्स मौजूद नहीं है, जिसपे आप कम्युनिकेट नहीं कर रहे, स्पेक्ट्रम ऑक्यूपेंसी नहीं है, इसको हम वाइट स्पेस कहते हैं या हम स्पेक्ट्रम होल कहते हैं। और हमारा गोल ये होता है कि किसी तरीके से इसको इसकी एफिशिएंट यूटिलाइजेशन की जाए, और उसके लिए एक नया कॉन्सेप्ट है जिसको हम कहते हैं डायनेमिक स्पेक्ट्रम एक्सेस मैनेजमेंट सिस्टम या कॉग्निटिव रेडियो नेटवर्क। तो कॉग्निटिव रेडियो एक बेसिकली एक डिवाइस होगी जो कि आपके सिस्टम के अंदर चेक करेगी कि कौन सा पोर्शन ऑफ द स्पेक्ट्रम इस वक्त अवेलेबल है, कौन सा नहीं है, और फिर उसके हिसाब से आपको हेल्प करेगी कि आप अपना नेटवर्क बना सकें। कॉग्निटिव रेडियो नेटवर्क के अंदर दो तरह के यूजर्स होते हैं, प्राइमरी यूजर्स होते हैं, सेकेंडरी यूजर्स होते हैं। प्राइमरी यूजर्स वो होते हैं जो कि लाइसेंस यूजर होते हैं, और सेकेंडरी यूजर्स वो होते हैं जो अनलाइसेंस यूजर होते हैं। अब आपके पास एक मोबाइल फोन होगा, लेट्स से कॉग्निटिव रेडियो डिवाइस,
आप अपने घर में मौजूद हैं, आप चाहते हैं कि कम्युनिकेट करें, तो आपका मोबाइल फोन कॉग्निटिव रेडियो डिवाइस ये सेंस करेगा कि इस वक्त यू फोन के सिग्नल्स कितने इस्तेमाल हो रहे हैं, मोबाइलिंग के कितने इस्तेमाल हो रहे हैं, कौन कौन टीवी चैनल के सिग्नल्स को यूज कर रहा है, कौन कौन जो है रेडियो फ्रिक्वेंसी को यूज कर रहा है, वो पूरा एक स्कैनिंग कर देगा। जैसे कि जब आप पहली मरतबा टीवी को लेते हैं और इंस्टॉल करते हैं तो वो डिफरेंट फ्रिक्वेंसी को स्कैन करता है और फिर आपको बताता है कि कौन से चैनल्स पे चैनल के सिग्नल आ रहे हैं और कौन से पे चैनल्स के सिग्नल नहीं आ रहे, और फिर आप अपने एंटीना को रोटेट करते हैं। तो इसी तरीके से कॉग्निटिव रेडियो डिवाइस तमाम चैनल्स को स्कैन करेगी और आपको बता देगी कि कौन से चैनल्स इस वक्त ऑक्यूपाई हैं, कौन से नहीं है। तो जो चैनल्स ऑक्यूपाई नहीं होंगे फिर आप उस पे जो है ना अपनी कम्युनिकेशन स्टार्ट कर सकते हैं, प्रोवाइडेड दैट कि आप जो आप चूंकि फ्री ऑफ कॉस्ट कर रहे होंगे, आप सिस्टम को हैक कर रहे होंगे, तो आपकी जो ट्रांसमिशन है वो जो प्राइमरी सिस्टम है जो कि लाइसेंस यूजर है उनकी ट्रांसमिशन को डिग्रेड ना करें। और जैसे ही कोई बंदा लाइसेंस यूजर उस पर्टिकुलर चैनल को यूज करना चाहे तो आप उस चैनल से शिफ्ट होकर दूसरे चैनल पर चले जाएं। अब ये कॉग्निटिव रेडियो बेसिकली ये 5G 6G और जितनी भी फ्यूचर कम्युनिकेशन है उसका इंटेग्रल पार्ट है, इसी वजह से मैं आपको इसके बारे में बता रहा हूँ। ये कॉग्निटिव रेडियो सिस्टम 5G 6G का इंटेग्रल पार्ट है। इसी के अलावा जितने भी आपका सिग्नल कोर होता है मिलिट्री का, जितनी भी मिलिट्री कम्युनिकेशन होती हैं वो वायरलेस कम्युनिकेशन, वो इस कॉग्निटिव रेडियो की मदद से हो रही होती हैं, क्योंकि ये वो इक्विपमेंट होता है, ये वो डिवाइस होती है जो कि आपको आपके कम्युनिकेशन नेटवर्क को इनेबल करती है कि वो कहीं पे भी जाकर ऑपरेट कर सके। तो आपने देखा होगा कि बड़े बड़े मिलिट्री ट्रक्स होते हैं सिग्नल कोर वालों के पास जिनके अंदर ये इक्विपमेंट होता है, तो वो पूरे स्पेक्ट्रम को सेंस करते हैं जिस स्पेक्ट्रम पे भी उन्होंने ऑपरेट करना है, और वहां पे फिर जो है ना अपनी कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश करने के लिए आइडेंटिफाई करते हैं कि कौन कौन से पोर्शंस ऑफ द स्पेक्ट्रम खाली हैं और कौन से भरे हुए हैं, और फिर खाली पे वो कम्युनिकेशन शुरू करते हैं। और फिर इन्हीं कॉग्निटिव रेडियो के अंदर आप फर्दर एडवांसमेंट लेके आके आप दुश्मन की जो कम्युनिकेशन है उसको इंटरसेप्ट भी कर सकते हैं, आप अपनी कम्युनिकेशन को सिक्योर भी कर सकते हैं, और भी इसके बहुत सारी एप्लीकेशन हैं। तो कॉग्निटिव रेडियो बेसिकली चार बेसिक काम करता है, स्पेक्ट्रम सेंसिंग, मैनेजमेंट, शेयरिंग और मोबिलिटी। सेंसिंग जैसे मैंने आपको बताया कि चेक करेगा कि कौन कौन से सिग्नल्स आपको आ रहे हैं और आपको बता देगा कि इस वक्त ये सिग्नल्स मौजूद हैं ये नहीं है, और फिर उनमें से जो बेस्ट चैनल अवेलेबल होगा इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी ऑफ सर्विस या इन टर्म्स ऑफ बैंडविड्थ आप उसको सेलेक्ट करेंगे, तो ये स्पेक्ट्रम मैनेजमेंट कहलाता है, यानी आप अच्छे से अच्छा चैनल सेलेक्ट कर रहे होते हैं। और फिर अगर आप उस चैनल की इन्फॉर्मेशन अपने आसपास लोगों को भी दे रहे हैं, दूसरी नोड्स को भी दे रहे हैं, तो ये स्पेक्ट्रम शेयरिंग कहलाता है। और स्पेक्ट्रम मोबिलिटी ये कहलाता है कि आप कंटिन्यूसली स्पेक्ट्रम सेंसिंग कर रहे होते हैं क्योंकि आप फ्री ऑफ कॉस्ट ही काम कर रहे हैं, तो जैसे ही आपको पता चलता है कि कोई प्राइमरी यूजर उस चैनल पे आ गया है तो आप फौरन ही उस चैनल को विकेट कर देते हैं और फिर किसी दूसरे फ्री चैनल पे चले जाते हैं। तो इस प्रोसेस को स्पेक्ट्रम मोबिलिटी कहा जाता है। अब ये एक डायग्राम है, उल्टे हाथ पे आपका एक प्राइमरी नेटवर्क है जिसमें मिसाल के तौर पे यू फोन या मोबिलिंक या कोई सैटेलाइट नेटवर्क काम कर रहा है, लाइसेंस यूजर है उसके अंदर और जो पे करके उस नेटवर्क को यूज कर रहे हैं, जबकि राइट हैंड साइड पे आपके पास कॉग्निटिव रेडियो नेटवर्क है जो कि विद इंफ्रास्ट्रक्चर और विदाउट इंफ्रास्ट्रक्चर दोनों फैशन के अंदर काम कर सकता है। अगर इंफ्रास्ट्रक्चर मोड के अंदर होगा तो आपके पास एक बेस स्टेशन होगा और कॉग्निटिव रेडियो डिवाइसेस उस बेस स्टेशन के साथ कोऑर्डिनेट करते हुए ये मालूम करेंगे कि कौन कौन से चैनल्स इस वक्त अवेलेबल हैं, कौन सी फ्रीक्वेंसी बैंड इस वक्त अवेलेबल हैं, और फिर अपनी कम्युनिकेशन कर सकेंगे। और अगर विदाउट इंफ्रास्ट्रक्चर है तो वहाँ पे कोई भी सेंट्रल एंटिटी या कोई भी कॉग्निटिव बेस स्टेशन नहीं होगा और नोड्स आपस में ही कोऑर्डिनेट करते हुए कॉग्निटिव रेडियो नेटवर्क बना रही होंगी। अब कॉग्निटिव रेडियो नेटवर्क के अंदर जैसे मैंने बताया कि डायनेमिक स्पेक्ट्रम एक्सेस होती है, मैनेजमेंट होती है, उसके अंदर डिफरेंट किस्म के एक्टिविटी पैटर्न्स होते हैं, यानी वाइट स्पेसेस होते हैं, पोर्शन होते हैं जिसपे स्पेक्ट्रम यूज नहीं हो रहा। मिसाल के तौर पर आप किसी की मोबाइल एक्टिविटी, मोबाइल फोन की जो कॉल्स का रिकॉर्ड है उसको चेक करें, तो कुछ लोग होते हैं कि जो कॉल स्टार्ट की बहुत देर तक लंबी लंबी बात करते हैं और फिर लंबी देर तक बात नहीं करते, यानी एक घंटे तक एक बंदे से बात की, फिर एक घंटे तक वक्फा दिया, फिर दो घंटे तक एक बंदे से बात की, तो इस तरह की एक्टिविटी को लॉन्ग टर्म पीआर एक्टिविटी कहा जाता है। इसी तरह कुछ लोगों की मोबाइल एक्टिविटी, कॉलिंग एक्टिविटी ये होती है कि बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे होते हैं, यानी 24 घंटे में से जो है ना वो 10 घंटे मोबाइल फ़ोन पे कॉल कर रहे हैं, तो ये हाई पीआर एक्टिविटी कहलाएगी। कुछ लोगों की लो पीआर एक्टिविटी होती है, वो ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते मोबाइल फ़ोन को, वायरलेस कम्युनिकेशन सिस्टम को, तो ये लो पीआर एक्टिविटी है। कुछ की इंटरमीटेंट है, कभी वो करते हैं कभी नहीं करते, यानी इंटरमीटेंट चल रहा होता है। तो इस तरीके से ये कुछ स्पेक्ट्रम के पैटर्न हैं। डेफिनेटली इसके अलावा भी बहुत सारे पैटर्न्स हैं मगर ये एक जनरल पैटर्न्स हैं। अब आप मिसाल के तौर पे अगर फ्री कॉल पैकेज है तो लोग लॉन्ग टर्म पीआर एक्टिविटी यूज़ करेंगे, रात 10 बजे से लेकर सुबह 4 बजे तक जो है बहुत ज़्यादा किस्म की जो है ना
लॉन्ग टर्म की एक्टिविटी आपको नजर आएगी। इस तरीके से अगर आप बस स्टेशन पे चले जाए, रेलवे स्टेशन पे, तो वहां पे आपको इंटरमीडिएट पीआर एक्टिविटी नजर आएगी। तो ये एक्टिविटी बताने का मकसद ये है कि जो व्हाइट स्पेस है, तो बेसिकली ये व्हाइट स्पेस हमारा कॉग्निटिव रेडियो आइडेंटिफाई करेगा और फिर इसकी मदद से एक कम्युनिकेशन नेटवर्क जनरेट करेगा। अब ये जो कम्युनिकेशन नेटवर्क है, ये जो व्हाइट स्पेस है, ये सिर्फ ऑक्यूपेंसी सिर्फ इसकी एक पर्टिकुलर यानी फ्रीक्वेंसी बैंड में नहीं है, बल्कि टाइम में भी हो सकती है, ज्योग्राफिकल एरिया में भी हो सकती है। इसके अलावा आप कोडिंग के जरिए से भी इसको देख सकते हैं, आप बीम फॉर्मिंग के जरिए से भी देख सकते हैं। ये थोड़ी सी टेक्निकल टर्म्स हो जाएंगी, मगर जस्ट आपको बताने के लिए कि बहुत सारी तरीके से आप स्पेक्ट्रम ऑक्यूपेंसी को करेक्टराइज कर सकते हैं। तो कॉग्निटिव रेडियो का काम ये होगा कि इस तरह की स्पेक्ट्रम ऑक्यूपेंसी को, जैसे आप यहाँ पे देखें, चैनल वन एक पर्टिकुलर स्पेस पे जो है ऑक्यूपाइड है, जबकि वही चैनल वन दूसरे स्पेस पे, ज्योग्राफिकल स्पेस पे, वो अनऑक्यूपाइड है। तो जैसे जैसे आप ज्योग्राफिकल लोकेशन चेंज करते हैं, आपकी ऑक्यूपेंसी भी चेंज होती रहती है। इसी तरीके से टाइम ऑफ द डे या फ्रीक्वेंसी ऑफ द डे वो भी चेंज करेगी। इसी तरीके से कोडिंग है, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसके अंदर आप अपनी कम्युनिकेशन को आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कौन सी कम्युनिकेशन इस वक्त कम्युनिकेशन चैनल्स फ्री हैं। अब यहाँ पे देखें, ये एक सिनेरियो है अंडरले कम्युनिकेशन का, यानी लाजमी नहीं है कि आपका फ्रीक्वेंसी बैंड हमेशा फ्री हो, 100% फ्री हो तो आप कम्युनिकेट कर सकेंगे। आप क्या करें कि आप लो पावर यानी इंटरफेरेंस टेम्परेचर को थोड़ा सा बढ़ाते हुए भी कम्युनिकेट कर सकते हैं कि आप एक पर्टिकुलर लेवल तक जाके इंटरफेयर करें, उससे ज्यादा इंटरफेयर ना करें, फिर भी आप कम्युनिकेशन कर सकते हैं। इस पे भी बहुत ज्यादा काम हुआ है, इसको अंडरले कम्युनिकेशन कहते हैं। तो कॉग्निटिव रेडियो नेटवर्क बेतहाशा जगहों पे इस्तेमाल होता है, टैक्टिकल नेटवर्क्स के अंदर, टीवी वाइट स्पेस के अंदर, वाई फाई के अंदर, और इसके अलावा और भी बहुत सारी जगह है जहाँ पे कॉग्निटिव रेडियो का इस्तेमाल है, 4G, 5G, 6G और जितनी भी आगे नेटवर्क्स हैं। इसके अलावा डिजास्टर जब कोई आते हैं, मिसाल के तौर पे कोई सैलाब आ गया, कोई आंधी आ गई, तूफान आ गया, खुदा ना खास्ता, तो जब वहाँ पे NGOs जाती हैं या जो हमारे पास रिहैबिलिटेशन के काम करने वाले होते हैं, जब वो जाते हैं तो उनको एक कम्युनिकेशन नेटवर्क चाहिए होता है। तो उनके पास जो कम्युनिकेशन इक्विपमेंट होता है वो बेसिकली कॉग्निटिव रेडियो बेस्ड होता है, और उसकी मदद से वो जो है ना वायरलेस डिवाइसेस को आइडेंटिफाई भी कर लेते हैं वहाँ पे, अगर कोई मौजूद होती हैं, और अपना कम्युनिकेशन नेटवर्क भी इस्टेब्लिश कर लेते हैं ताकि फौरन ही जो है वो फैसिलिटेट कर सकें, यानी आराम यानी आसाइश प्रोवाइड जिसे कहते हैं, फैसिलिटेट कर सकें जो NGOs को या हेल्प नीडी पीपल को, ताकि वो अपना उनकी मदद की जा सके। तो खुलासा कलाम इस सारी बात का ये हुआ कि ये जो वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम है, इसमें बेतहाशा किस्म के नेटवर्क, जितने भी वायरलेस नेटवर्क हैं जो ऑपरेट कर रहे होते हैं, कॉग्निटिव रेडियो उन पे हावी है। और ये जो वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम है, ये एक सर्टेन पैटर्न, एक प्रिंसिपल को फॉलो कर रहा होता है, और इसके अंदर चूँकि फिक्स स्पेक्ट्रम असाइनमेंट पॉलिसी होती है, तो इस वास्ते ये एफिशेंटली यूज नहीं होता, ये नेचुरल रिसोर्स है। तो इसको एफिशेंटली यूज करने के लिए हमारे पास कॉग्निटिव रेडियो डिवाइसेस हैं, जो कि डिफरेंट एस्पेक्ट्स के अंदर हमें बता सकती हैं कि इन इन जगहों पे, इन ज्योग्राफिकल एरिया के अंदर, या इस फ्रीक्वेंसी पे, या इस टाइम पे, या फला तरीके से हमारे पास स्पेक्ट्रम अंडर यूटिलाइज है, और हम उसकी मदद से उसको जो है ना ऑप्टिमली यूटिलाइज कर सकते हैं। अब ये सारा जो प्रोसेस है, बेसिकली इसके अंदर ब्लॉकचेन का क्या रोल है, ठीक है, ये जितने भी कम्युनिकेशन नेटवर्क्स हैं उनमें क्या रोल है। तो अगर हम कॉग्निटिव रेडियो की बात करें, तो कॉग्निटिव रेडियो के अंदर या वायरलेस कम्युनिकेशन के अंदर जो वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम है, वो नेचुरल रिसोर्स है, और ये जो नेचुरल रिसोर्स है, ये वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम, ये एक एसेट है। जब ये एसेट है, तो ब्लॉकचेन क्या कर सकता है कि हमारे पास PTA है, PTA ने एक मरतबा जो है ना वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम लिया और उसकी ऑक्शन कर दी। जो बड़ी कंपनीज थी, यूफोन, मोबलिंग, वारिद वगैरह, उन्होंने वो ऑक्शन के जरिए से किसी एक ने पर्टिकुलर स्पेक्ट्रम पोर्शन ले लिया, और अब ये फिक्स पोर्शन है, उसके बाद वो अपना नेटवर्क चला रहे हैं। मगर हमारे पास अब कोई नया स्पेक्ट्रम बैंड अवेलेबल नहीं है कि हम नई कंपनीज को अलाउ कर सकेंगे अपने नेटवर्क इस्टेब्लिश कर सकें। तो हम क्या करेंगे, हम इनेबल करेंगे, PTA इनेबल करेगा कि भाई आप लोग जो है ना अपना स्पेक्ट्रम, अगर वो अंडर यूटिलाइज है या नॉन यूटिलाइज है एट अ पर्टिकुलर इंस्टेंस ऑफ टाइम, आप उस पे उसको सेल आउट कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से PTA भी उसको सेल आउट कर सकता है, छोटे छोटे पोर्शंस को सेल आउट कर सकता है। तो अगर हम पूरी वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम की लाइफ साइकिल को देखें, तो हमारे पास रेडियो स्पेक्ट्रम रेगुलेटर होता है,
पाकिस्तान के केस में पीटीए है, पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी। फिर वो यूजेबल फ्रीक्वेंसी चंक्स को बनाते हुए कंपनीज को देता है, कंपनीज ऑप्शन करती हैं, उसको बाय करती हैं, फिर वो अपने बेस स्टेशन को उस पर असाइन करती हैं, और फिर उस पर जो प्राइमरी यूजर्स होते हैं, जो लाइसेंस यूजर्स होते हैं, उसको यूज़ करते हैं। तो अब इसके अंदर जो है ना, अगर हम चाहें तो हम इसके अंदर बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स लेके आ सकते हैं, इन द सेंस दैट कि पहली बात तो यह है कि हम डायनेमिक स्पेक्ट्रम रिजीम को यूज़ करें, और फिर हम इनेबल करें कि ये जो हमारे जो कंपनीज हैं, जो कि टेलीकॉम ऑपरेटर्स हैं, ये आइडेंटिफाई करें कि कौन से पोर्शंस, कौन सा स्पेक्ट्रम यूज नहीं हो रहा, और फिर उसको ट्रेड करें। जब उसको ट्रेड करेंगे तो उसको ट्रेड करने के लिए बहुत ज़्यादा हमारे पास फैसिलिटीज ओपन होंगी। उसमें मिसाल के तौर पे हम जो ट्रेडिंग है, अभी हम जो बाइंग और ट्रेडिंग कर रहे हैं वायरलेस रेडियो स्पेक्ट्रम की, वो मंथ्स ईयर्स के हिसाब से कर रहे होते हैं। तो अगर हम ब्लॉकचेन यूज़ करें तो ब्लॉकचेन की मदद से हम डायनेमिकली छोटे छोटे पोर्शंस जो हैं स्पेक्ट्रम के, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट की मदद से हम डेज के अंदर, मिनट्स के अंदर, इवन सेकेंड्स के अंदर स्पेक्ट्रम को बाय और सेल कर सकते हैं। तो इससे बहुत ज़्यादा जो है ना एफिशिएंट स्पेक्ट्रम यूटिलाइजेशन हो सकती है। फिर स्पेक्ट्रम को रेगुलेशन से लेकर असाइनमेंट से लेकर उसकी पूरी मैनेजमेंट जो है हम ब्लॉकचेन सिस्टम्स की मदद से कर सकते हैं, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि ब्लॉकचेन सिस्टम बेसिकली एक डेटाबेस सिस्टम ही है। इसके अलावा ये जो है ना रेवेन्यू जनरेशन कर सकती है, क्योंकि ये इनेबल करेगी जो ब्लॉकचेन की जो स्पेक्ट्रम, ब्लॉकचेन बेस्ड जो स्पेक्ट्रम बाइंग और सेलिंग होगी शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में। तो ये तो एप्लीकेशंस थी ब्लॉकचेन की कॉग्निटिव रेडियो या वायरलेस नेटवर्क्स के हिसाब से। अब थोड़ा सा क्विकली मैं आपको बता देता हूँ कि अगर हम इस्तेमाल करना चाहें ब्लॉकचेन को स्मार्ट ग्रिड कम्युनिकेशन नेटवर्क्स के अंदर, तो उसमें कैसे यूज हो सकता है ब्लॉकचेन। तो ये आप डायग्राम देख सकते हैं, इसमें आपको एक नेटवर्क नज़र आ रहा है। इसमें आपके पास पावर जनरेशन सोर्सेज हैं, इसमें न्यूक्लियर पावर प्लांट्स भी हो सकते हैं, थर्मल भी हो सकते हैं, हाइडल भी हो सकते हैं, इवन टाइडल पावर प्लांट्स भी हो सकते हैं समंदर के किनारे, जो टाइड्स की मदद से आपकी पावर जनरेट कर रहे होंगे। तो जो पावर जनरेशन यूनिट है, यानी जिससे बिजली बन रही है, वो फिर आपके पास ट्रांसमिशन सिस्टम को मिलती है, फिर वो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को मिलती है, और फिर कंज्यूमर्स उसको यूज़ कर रहे होते हैं। तो जो हमारा बिजली का जो नेटवर्क है पाकिस्तान के अंदर, जो ट्रेडिशनल इलेक्ट्रिक ग्रिड है, उसमें वापडा है, या फिर हम इस्लामाबाद में है तो आईएसके होगी, लाहौर में तो लेस्को होगी, कराची में तो के इलेक्ट्रिक होगी, डिफरेंट ये कंपनीज हैं जो कि इन पावर प्लांट्स को भी मैनेज कर रही होती हैं और बिजली कंज्यूमर्स तक प्रोवाइड कर रही होती हैं। तो जो जहाँ पे वो बिजली को जनरेट कर रहे होते हैं उसको पावर जनरेशन यूनिट कहते हैं, और वो मुख्तलिफ तरीक़ों से हो सकता है, वो न्यूक्लियर के ज़रिए से भी हो सकता है, वो डैम्स की मदद से भी हो सकता है, वो रीन्यूबल एनर्जी रिसोर्सेज की मदद से भी हो सकता है। फिर उनका एक नेटवर्क होता है कि किस तरीके से उस बिजली को उन पावर जनरेटिंग यूनिट से दूर दूर तक लेके जाया जाए, तो उसके लिए उनका ट्रांसमिशन नेटवर्क होता है। तो आपने देखा होगा कि अगर आप मिसाल के तौर पे कराची से हैदराबाद जा रहे हैं, तो पावर प्लांट तो जो है आपका जामशोरों के अंदर है, तो वहाँ से बिजली को कराची तक लाने के लिए जो ट्रांसमिशन नेटवर्क है वो कई कई 100 किलोमीटर तक फैला हुआ है, और फिर उसके अंदर हाई केवी लाइंस की जो है ना लाइंस होती हैं जो कि बिजली को लेके जाती हैं। फिर आपके पास डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क होता है, ये पावर ट्रांसमिशन यूनिट जो है जो लोकल एरिया है वहाँ के डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क तक, सिटी तक आपको पहुँचा देता है, फिर वहाँ से ये एनर्जी जो है डिस्ट्रीब्यूट होती है। अब ये जो इलेक्ट्रिक ग्रिड है जो हम यूज़ कर रहे हैं पिछले 100 साल से तकरीबन, ये बहुत पुरानी हो चुकी है, इसमें बहुत ज़्यादा एडवांसमेंट की ज़रूरत है, इसमें बहुत ज़्यादा बिजली जो है ना उसका ज़िया भी हो रहा होता है, और उसके अंदर हम अगर कोई फॉल्ट आ जाए तो उसको आइसोलेट भी नहीं कर सकते। तो स्मार्ट ग्रिड एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि ये कहती है कि आप अपने ट्रेडिशनल इलेक्ट्रिक ग्रिड को एडवांस करें, उसको इम्प्रूव करें। कैसे इम्प्रूव करें? इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज की मदद से, कंट्रोल सिस्टम्स की मदद से, यानी जितनी भी ICT की चीज़ें हैं, कंट्रोल सिस्टम की चीज़ें हैं, वो आप लेके आए। तो हमारी जो ट्रेडिशनल इलेक्ट्रिक ग्रिड है वो स्मार्ट ग्रिड जब बनती है जब उसके अंदर इफेक्टिव कम्युनिकेशन होती है। अब इसके अंदर और भी चीज़ें हैं, मिसाल के तौर पे रीन्यूबल एनर्जी रिसोर्सेज की इंटीग्रेशन है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं, स्मार्ट मीटरिंग है, ये सारी चीज़ें भी स्मार्ट ग्रिड का हिस्सा हैं। और फिर इसकी मदद से आपके पास जब स्मार्ट मीटर लगा होगा तो आप रन टाइम पे ये देख सकते हैं कि कौन सा इक्विपमेंट आपका कितनी एनर्जी कंज्यूम कर रहा है, और आपकी डे ऑफ द प्राइस क्या है,
टैरिफ क्या है और उसके हिसाब से आप स्विच ऑन और स्विच ऑफ कर सकते हैं अपने इक्विपमेंट को। तो स्मार्ट ग्रिड को स्मार्ट ग्रिड बनने के लिए जो आप चीज़ चाहिए होगी वो बेसिकली कम्युनिकेशन नेटवर्क होगा जो कि टू वे कम्युनिकेशन को इनेबल करेगा स्मार्ट ग्रिड के अंदर। तो स्मार्ट ग्रिड के अंदर भी ब्लॉकचेन का इस्तेमाल हो सकता है और बहुत अच्छे तरीके से हो सकता है। वो इस तरीके से हो सकता है कि जब आपके होम्स के अंदर, जब आपके घरों के अंदर, जब आप रीन्यूएबल एनर्जी की फैसिलिटी लगाएंगे, आपने सोलर पैनल लगा दिए, छोटे छोटे विंड टर्बाइन लगा लिए, तो एक तो ये है कि आप जो वापडा है या के इलेक्ट्रिक है या आईएसको है या लेसको है वहां से आप एनर्जी नहीं ले रहे और अपनी जनरेट कर रहे हैं। एक ये है कि आप वो जो एनर्जी जनरेट कर रहे हैं वो दोबारा इंजेक्ट बैक करें ग्रिड के अंदर, इसको नेट मीटरिंग कहते हैं, और आप उसके जरिए से एनर्जी को ट्रेड करें, यानी आप खुद एनर्जी बना रहे हो और आप उसको ट्रेड कर रहे हो। तो जब आप ये ट्रेडिंग करेंगे एनर्जी की, तो उसके लिए हमारे पास वर्चुअल पावर प्लांट्स होते हैं जो कि हेल्प आउट करते हैं एनर्जी ट्रेडिंग के लिए। तो अब चूंकि एनर्जी ट्रेडिंग एक किस्म की ट्रेडिंग है और एक किस्म की ट्रांजेक्शन्स हो रही हैं, तो यहाँ पे ब्लॉकचेन एक एसेंशियल रोल प्ले कर सकता है, जिसमें से आप अपनी एक ब्लॉकचेन बेस्ड नेटवर्क के अंदर कोई भी कंज्यूमर जो है एनर्जी बाय करे या ट्रेड करे और आराम से वो पूरा सिस्टम वर्कआउट करेगा। उसके अंदर किसी की मोनोपोली नहीं होगी, आपको किसी सेंट्रल एंटिटी के पास नहीं जाना पड़ेगा, आपकी जो ट्रांजेक्शन है वो बहुत ही क्विक तरीके से हो जाएंगी। तो इस तरीके से मैंने आपको बताया कि किस तरीके से कम्युनिकेशन नेटवर्क्स के अंदर ब्लॉकचेन का इस्तेमाल हो सकता है। इसके अलावा भी बेतहाशा इस्तेमाल है इंटरनेट ऑफ थिंग्स के अंदर, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के अंदर, मगर ये पूरा एक इसका खुलासा है। तो अगर आपको और डिटेल चाहिए तो मैंने अभी रिसेंटली ब्लॉकचेन सिस्टम और कम्युनिकेशन नेटवर्क्स पे एक टेक्स्ट बुक लिखी है, जिसके अंदर जो है प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स भी दिए हैं कि किस तरीके से हम ब्लॉकचेन सिस्टम को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं और फोकस क्या है कम्युनिकेशन नेटवर्क्स के अंदर। तो ये दो बुक्स हैं, इनको भी आप रेफर कर सकते हैं। और अगर आप स्टडी करना चाहें कि कॉग्निटिव रेडियो के अंदर या स्पेक्ट्रम मैनेजमेंट के अंदर ब्लॉकचेन कैसे इस्तेमाल हो सकता है, तो ये कुछ पेपर्स हैं जिनको आप देख सकते हैं, ये आपको और फर्दर डिटेल्स आपको प्रोवाइड करेंगे। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो मैं अभी फ्लोर आप लोगों के हवाले करता हूँ, तो जिसको भी कोई सवाल पूछना हो तो अपना हैंड रेस कर लें और फिर अपना माइक इनेबल, आपका उसका माइक इनेबल कर दिया जाएगा और फिर वो क्वेश्चन पूछ सकता है और फिर मैं उसका जवाब देने के लिए हाजिर हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। कोई सवाल? जी, आपका माइक इनेबल कर दिया गया है, आप बोल सकते हैं। जी मोहम्मद इब्राहिम, आपका माइक इनेबल है। सर अस्सलाम वालेकुम। सर ब्लॉकचेन है इसके अंदर, मतलब पूरा एक ओवरऑल प्रोसेस है जिसके अंदर माइनिंग होती है, नोड्स बनते हैं, और मतलब अगर हम ब्लॉकचेन डेवलपर बनना चाहें तो क्या हमें ये सारी चीजें को कवर करना पड़ेगा? मतलब माइनर्स एक बिल्कुल अलग रोल है और जो दूसरा एस्पेक्ट है जो कंसेंसस के होते हैं वो बिल्कुल अलग चीज है, और जो मैथमेटिकल इसके अंदर क्विजेज आते हैं वो बिल्कुल अलग चीज है, तो हमें क्या करना पड़ेगा इन चीजों को समझने के लिए? देखिए, बुनियादी तौर पे तो आपको किसी एक पर्टिकुलर एस्पेक्ट पे अपनी एक्सपर्टीज को डेवलप करना पड़ेगा। मिसाल के तौर पे आप प्रोग्रामर बनना चाहते हैं स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स के, या आप कंसेंसस एल्गोरिथम पे काम करना चाहते हैं, तो आप उस एरिया में अपनी एक्सपर्टीज डेवलप करेंगे, या आप मिसाल के तौर पे हाइपर लेजर फैब्रिक पे काम करना चाहते हैं या माइक्रोसॉफ्ट एजर पे, तो ये अपने आप में बहुत ज्यादा डिटेल टाइम रिक्वायर्ड करेंगी ना। मगर इन जनरल एज अ स्टार्टिंग पॉइंट आप पहले ब्लॉकचेन सिस्टम को इन जनरल समझेंगे कि तमाम ब्लॉकचेन सिस्टम काम कैसे करता है, थोड़ी सी जनरल नॉलेज आपके पास आ जाएगी, फिर आप एक पर्टिकुलर एरिया को फोकस करेंगे, इस तरीके से आप इसको टारगेट करेंगे। थैंक यू सर। सर और दूसरा सवाल यह है कि ब्लॉकचेन को आईओटी के साथ अगर लिंक किया जाएगा तो क्या एप्लीकेशंस होंगी इसकी? ब्लॉकचेन को आईओटी के साथ लिंक करने में काफ़ी सारी एप्लीकेशन हो सकती हैं। मिसाल के तौर पे आईओटी डिवाइस जब हम यूज़ करते हैं या कहते हैं, तो इसका मतलब यह है कि जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक्स या कंप्यूटर बेस्ड डिवाइसेज हैं उनको हम इंटरनेट के साथ कनेक्ट कर रहे हैं, जितने भी सेंसर्स हैं। अब उसके अंदर बहुत सारे इश्यूज आएंगे,
उन इश्यूज के अंदर मिसाल के तौर पे ब्लॉकचेन डिवाइस की जो मेमोरी होती है वो इतनी ज्यादा नहीं होती, तो जो पूरा लेजर है वो कैसे IoT डिवाइस के अंदर सेव होगा। तो इस वास्ते ब्लॉकचेन सिस्टम को रीडिजाइन करना पड़ेगा स्पेसिफिकली टू IoT सिस्टम रिक्वायरमेंट्स। तो ये तो चैलेंजेस होंगे। जहां तक एप्लीकेशंस का ताल्लुक है तो इसके अंदर आपके पास ऑथेंटिकेशन भी हो सकती है, IoT डिवाइसेस को आप ब्लॉकचेन के जरिए ऑथेंटिकेट कर सकते हैं। काफी सारा काम हुआ है कि ब्लॉकचेन को कैसे यूज किया जाएगा ऑथेंटिकेशन के जरिए से। फिर स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स या डिस्ट्रीब्यूटेड एप्लीकेशंस आप डिजाइन कर सकते हैं IoT सिस्टम्स की, जो कि IoT डिवाइसेस के साथ यूज हो सकती हैं। और भी बेतहाशा इसके एप्लीकेशंस हैं। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अगर एक मेरा पेपर है ब्लॉकचेन एप्लीकेशंस का IoT के साथ, उसको देख लें। उसमें मैंने बहुत डिटेल में ये सारी एप्लीकेशंस बयान की हुई हैं, तो मेरी वेबसाइट पे उसका लिंक मौजूद है। मुबस्सिर सर, शैल आई आस्क वन क्वेश्चन सर? सर दिस इज नसरुद्दीन सर। फर्स्ट ऑफ ऑल योर प्रेजेंटेशन इज वेरी गुड सर, एंड आई हैव वन डाउट सर रिगार्डिंग दैट हाइपरलेजर फैब्रिक and what is the difference other between sir Hyperledger some framework sir, for example Hyperledger fabric and Indies, lot of is there, so which one is suitable for supply chain sir, and what are the technologies nowadays other industries used sir, especially in the Hyperledger frameworks and tools? Okay, so basically Hyperledger is an open access platform managed by Linux Foundation. Like other operating system, we have Linux operating system, Ubuntu operating system. In the same manner, we have this Hyperledger fabric managed by the Linux Foundation. It has multiple variants. It has multiple platforms for management of blockchain system. It includes Indigo. There are many other applications as well. Some of them provide only facility to supply chain. Some of them provide application to just cryptocurrency. Some of them are able to provide applications for cryptocurrency. So different applications have different platforms have different applications within the Hyperledger fabric. I don't remember the exact details. If you just visit the website of Hyperledger fabric, you will see they have multiple platforms, each designed for a particular purpose. Yeah. Sir, thank you, sir. One more suggestion, if possible, means you can send your PPT, sir. Now we presented now, so that is very helpful for us, sir, for in our research purpose. Thank you. Thank you. Do we have further questions? And my question is that what are the potential benefits of using blockchain technology to maintain and share academic records? To maintain what? To maintain and share academic records. जी, academic records के लिए बहुत ज़्यादा इसके एप्लीकेशंस हैं। मिसाल के तौर पे आप अभी जो एकेडमिक रिकॉर्ड मेंटेन कर रहे होते हैं वो डेटाबेस, ट्रेडिशनल डेटाबेस सिस्टम्स के जरिए से कर रहे होते हैं। प्रॉब्लम ये होती है कि जब आपके पास वो डिग्री इशू हो गई तो आप किसी दूसरे कंट्री गए, उस कंट्री में जाके जब आप अपनी डिग्री दिखाते हैं तो वो एक कागज़ का टुकड़ा होता है, एक सर्टिफिकेट होता है। तो उसको क्रॉस वेरीफाई करने के लिए यूनिवर्सिटी का रजिस्ट्रार ऑफिस आपकी यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार ऑफिस से कॉन्टेक्ट करता है, और उस प्रोसेस के अंदर कई हफ्ते और महीने लग जाते हैं। ब्लॉकचेन सिस्टम जब हम अप्लाई करेंगे इस तरह के सिस्टम्स में, तो उसके अंदर उनको ये जो टाइम है वेरिफिकेशन का, ये रिड्यूस हो जाएगा सब्सटेंशियली। मगर इसके साथ साथ उसकी कुछ चैलेंजेस भी हैं जो कि अराइज होंगी, तो वो उनको भी डील करने की जरूरत है। तो इस पर काफी सारा काम हो रहा है, और अगर आप देखें रिकॉर्ड मैनेजमेंट, एकेडमिक रिकॉर्ड मैनेजमेंट पे आपको काफी सारे रिसर्चर्स के जो है प्रोटोटाइप्स और आर्टिकल्स मिल जाएंगे कि किस तरीके से इसको। ओके सर, थैंक यू। एंड वन मोर क्वेश्चन इज दैट हाउ कैन वी यूज ब्लॉकचेन टू हेल्प फाइट अगेंस्ट फ्रॉड एंड फ्रॉगरी ऑफ सर्टिफिकेट्स डिप्लोमास? जब आपके पास ब्लॉकचेन ये फीचर प्रोवाइड करता है कि आपका रिकॉर्ड इम्यूटेबल होता है,
कोई चेंज नहीं कर सकता उसके अंदर। तो अगर कोई बंदा एक फोर्ज किस्म का सर्टिफिकेट बनाता है तो आप उसको ट्रेस कर सकते हैं कि वाकई ये इशू जो है सर्टिफिकेशन बॉडी ने इशू किया है कि नहीं किया, या किसी बंदे ने ट्रांसक्रिप्ट के अंदर कोई ग्रेड्स चेंज कर लिए, तो आप वो चेंजिंग जो है वो आप ब्लॉकचेन सिस्टम के जरिए से देख सकते हैं कि भाई फला ग्रेड के अंदर चेंजिंग हुई है, वो उसका जो हैश वैल्यू है वो डिफरेंट आनी शुरू हो जाएगी। तो इस तरीके से आप फॉर्जरी को और डिफरेंट किस्म की मैनिपुलेशन को एकेडमिक रिकॉर्ड्स के अंदर आइडेंटिफाई कर सकते हैं ब्लॉकचेन सिस्टम के जरिए से। थैंक यू वेरी मच सर। Assalamu alaikum sir, Hamza Sakhtar here. Sir, my question is regarding the reservations of different governments jo ke cryptocurrencies ko leke hain, wo kaun se aise features hain, aaya ye financial sector mein banks ki monopoly hai ya waqai hi kuch aise flaws hain jiski wajah se around the world kuch governments cryptocurrencies ko leke thode se reservation rakhti hain, Elon Musk bhi hame tweet karte nazar aate hain bitcoin ke bare mein ya aur bhi is tarah ki, isme agar aap thoda sa roshni dal dein 2 se 3 minute mein aapka opinion kya hai aur reservations ke bare mein taki audience ko thoda sa pata chal sake। ji dekhen crypto currency ke do perspective hain, ek to perspective technology ke hisab se hai aur ek hamare deen ke hisab se hai। to pehle main technology ke hisab se baat kar deta hu, phir jo log interested hain unke liye main deen ke hisab se bhi baat kar dunga। तो टेक्नोलॉजी के पर्सपेक्टिव में देखें, हमारे पास जो एग्जिस्टिंग सिस्टम्स हैं फाइनेंशियल सिस्टम्स, उनमें बैंकिंग सिस्टम बहुत ज़्यादा डोमिनेंट है। तो ये कैसे मुमकिन है कि बैंकिंग सिस्टम जो है ना एक नए सिस्टम को अलाउ कर दे और अपनी मोनोपोली ख़त्म कर दे? कितनी जॉब्स इस पर जाएंगी, कितने सिस्टम्स हैं उनके करंटली हैं, कितने बेनिफिट्स हैं उनके जो है ना स्टेक पे लगेंगे? तो इस वास्ते बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस होती है जब भी हम कोई नया काम शुरू कर रहे होते हैं, तो टेक्नोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से। फिर बात सिर्फ यहीं तक नहीं है कि उनकी मोनोपोली खत्म होगी, क्योंकि बैंकिंग सिस्टम ने भी अब इस ब्लॉकचेन सिस्टम को टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करना शुरू कर दिया है। तो अब वो खुद अडॉप्ट कर रहे हैं, तो वो खुद इस चीज़ को मैनेज कर लेंगे। मगर इशू ये आता है कि मिसाल के तौर पे आपके पास जो ट्रांजेक्शन्स हैंडलिंग कैपेसिटी है फाइनेंशियल सिस्टम्स की, मिसाल के तौर पे आप मास्टर कार्ड की बात करें या किसी और कार्ड की बात कर लें, तो वो मिनट्स में सैकड़ों हजारों ट्रांजेक्शन्स कर रहे होते हैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा पावरफुल सिस्टम होते हैं। मास्टर कार्ड की बात कर लें आप, और बेतहाशा आप अमेजोन पे जाके चेक करें, कितनी हज़ारों बल्कि लाखों के हिसाब से ट्रांजेक्शन्स हो रही होती हैं, और वो सपोर्टेड होती हैं जो है मास्टर कार्ड के जरिए से या वीज़ा कार्ड के जरिए से या और दूसरे कार्ड्स के जरिए से। अब वो इतनी ज़्यादा वो एग्जिस्टिंग जो उनका डेटाबेस सिस्टम है वो इतनी ज़्यादा ट्रांजेक्शन्स को सपोर्ट कर रहा है, जबकि ब्लॉक चेन आपकी उस सेंट्रल फीचर सेंट्रलाइज फीचर को ख़त्म करके आपको डिसेंट्रलाइज पे लेके आ रहे हैं, उनकी मोनोपोली खत्म कर रहा है। मगर मसला ये होता है कि ब्लॉकचेन सिस्टम अभी इतने मैच्योर नहीं हुए कि उनके अंदर आप उस लेवल की ट्रांजेक्शन्स पर सेकंड हासिल कर सकें, अचीव कर सकें एट दिस स्टेज जो कि वो हासिल कर रहे हैं। तो इस वास्ते अभी भी, क्योंकि डेफिनेटली वो रनिंग सिस्टम्स हैं, आप रनिंग सिस्टम्स को रिप्लेस नहीं कर सकते नए सिस्टम के साथ आंखें बंद करके, जब तक आप 100% श्योर ना हो जाएं कि वाकई उनके अंदर ये कैपेबिलिटी है कि वो स्केल अप कर सकेंगे एज द नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन इंक्रीज। इसकी मिसाल इस तरह समझ लें कि जब हम बात कर रहे हैं IoT डिवाइसेस की और उनको ब्लॉकचेन पे कन्वर्ट करना चाह रहे हैं ब्लॉकचेन सिस्टम पे, तो IoT डिवाइसेस तो मिलियंस और बिलियंस के अंदर होंगी, तो कैसे इतनी नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन्स को हमारा ब्लॉकचेन सिस्टम कंसेंसस एल्गोरिथम उसको हैंडल कर सकेगा? तो इस वास्ते जो अभी इंडस्ट्री का या कंपनीज का जो झुकाव है वो इस तरफ नहीं है कि फुली इसको अडॉप्ट कर लिया जाए, वो लोग इस पर काम कर रहे हैं, उस पर टाइम लगेगा ब्लॉकचेन सिस्टम को फुली तौर पे अडॉप्ट करने के अंदर, ऑल्दो ये काफ़ी रफ्तार से अडॉप्ट हो रहा है। ये तो बात हो गई टेक्नोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से। तो और जो लोग इंटरेस्टेड हैं दीनी लिहाज से, तो देखें शरीयत ने कुछ रूल्स बताए हैं, उन रूल्स को अगर हम ट्रांजेक्शन के अंदर फॉलो करेंगे, किसी भी टेक्नोलॉजी के अंदर फॉलो करेंगे, तो वो हमारे लिए दुनिया में भी फायदेमंद होगा और आखिरत में भी फायदेमंद होगा। जो उलमाए किराम या मुफ्तियाने किराम की जो राय है ब्लॉकचेन सिस्टम के अंदर, जो क्रिप्टो करेंसी है उसके अंदर, कि इसको अभी किसी गवर्नमेंट ने ओन नहीं किया, इसके बैक पे कुछ है नहीं, और ये गरर यानी अनसर्टेनिटी के जुए के जमरे के अंदर आता है जो क्रिप्टो करेंसीज हैं, ठीक है। तो इस पर आप मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का बहुत ज़्यादा इस पर काम हुआ है, आप उनसे रब्ता कर सकते हैं और उनकी इस पे बयाना सुन सकते हैं। तो उन्होंने कहा है कि अभी इस चीज़ से बचा जाए, क्योंकि इसके अंदर अनसर्टेनिटी है क्रिप्टो करेंसीज के अंदर,
और ये एक किस्म का जुआ है, तो इस वास्ते ब्लॉकचेन का जो क्रिप्टो करेंसी वाला पोर्शन है, बंदा उससे एहतियात करे, अपने दीन को भी बचाए, अपनी दुनिया को भी बचाए, आखिरत को भी बचाए। और जो ब्लॉकचेन का जो टेक्निकल पार्ट है, इट्स लाइक अ डेटा स्ट्रक्चर, आप उसको दूसरी एप्लीकेशन पे यूज करें, आप उसको सप्लाई चेन पे यूज करें, आप उसको जो है ना प्रोडक्ट मैनेजमेंट के लिए यूज करें, आप उसको रिकॉर्ड मैनेजमेंट के लिए यूज करें, वहां पे इस्तेमाल करें एज अ कंप्यूटर साइंटिस्ट के तौर पे, तो वहां पे उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। मगर क्रिप्टो करेंसी के बारे में बंदा अभी थोड़ा सा उलमा इकराम से पूछ ले उस पर इन्वेस्ट करने से पहले। Thank you very much, sir, for the comprehensive answer. My second question is regarding your book, sir, जो आपने लिखी। I follow you actively on LinkedIn, जहाँ पे आप बहुत ज़्यादा educational information posts share करते हैं। आपकी जो book के बारे में sir मैं जानना चाहूँगा कि उसका difficulty level क्या है, आपने वो targeted किन और किस तरह की audience को ज़हन में रख के लिखी है, and how can we benefit, and more importantly, how can we order that book in Pakistan here if we want to get the book? जी, बेसिकली ये बुक मैं एक कोर्स पढ़ा रहा था मास्टर्स स्टूडेंट्स को यहाँ पे आयरलैंड के अंदर, वो है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का। तो जब मैं उनको कोर्स पढ़ा रहा था, तो डेफिनेटली ब्लॉकचेन के बारे में मुझे कोई ऐसी रिसोर्स, जामे रिसोर्स नहीं मिली जिसमें तमाम मसाइल का हल एक ही जगह पे हो, तो मुझे डिफरेंट रिसोर्सेज को मैनेज करते हुए उनको बताना पड़ता था। और फिर उस ब्लॉकचेन मास्टर्स के कोर्स के अंदर मेरे पास सिर्फ थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स नहीं है, बल्कि मैं उनको बकायदा प्रोग्राम करके बता रहा हूँ कि आपने ब्लॉकचेन अगर डिजाइन करनी है तो कैसे डिजाइन करनी है, आपने कंसेंसस एल्गोरिथम डिजाइन करना है तो कैसे काम करेगा, प्रूफ ऑफ वर्क का एक्चुअल कोड काम कैसे करेगा और प्रूफ ऑफ स्टेक का एक्चुअल कोड काम कैसे करेगा। फिर अगर आपने ब्लॉक्स को आपस में लिंक करना है, आपने किसी ब्लॉक की या किसी ट्रांजेक्शन की इंटेग्रिटी को चेक करना है कि कोई उसमें चेंजिंग फॉर्जरी हुई है कि नहीं हुई, उसको कैसे चेक करेंगे, कैसे वैलिडेट करेंगे, डिफरेंट किस्म के हैशिंग फंक्शंस को आप कैसे अप्लाई करेंगे, डिजिटल सिग्नेचर्स को कैसे इनकॉर्पोरेट करेंगे, तो ये तमाम एस्पेक्ट्स उस कोर्स में मौजूद थे। तो जब वो मैंने कोर्स दो तीन मरतबा पढ़ाया तो मुझे रियलाइज हुआ कि मुझे खुद अपने एक टेक्स्ट बुक लिखनी चाहिए जो कि मेरे मास्टर्स के स्टूडेंट को फैसिलिटेट करे। तो फिर उस तनाजर में मैंने ये पूरी टेक्स्ट बुक लिख ली, जो बेसिकली एक मास्टर्स लेवल का कोर्स है जिसके लिए आपको कोई बेसिक नॉलेज ब्लॉकचेन की नहीं चाहिए। और इस कोर्स के अंदर मैंने फोकस जो है ना शुरू के पार्ट के अंदर ब्लॉकचेन की बेसिक्स के बारे में जिक्र किया है चार चैप्टर्स के अंदर, कि ब्लॉकचेन की बैकग्राउंड क्या है, उसकी एप्लीकेशंस क्या हैं, उसकी ऑर्गेनाइजेशन क्या है, टाइप क्या है, बेसिक्स। उसके बाद एक चैप्टर उसके अंदर है ब्लॉकचेन की इम्प्लीमेंटेशन से मुताल्लिक। मिसाल के तौर पे अगर आप देखना चाहते हैं कि किस पर्टिकुलर ब्लॉकचेन की ट्रांजेक्शन स्पीड क्या है, या कोई पर्टिकुलर ब्लॉक को आप देखना चाहते हैं या ट्रेस करना चाहते हैं बिटकॉइन के अंदर किसी पर्टिकुलर ब्लॉक को, या अमाउंट ऑफ ट्रांजेक्शन को देखना चाहते हैं, या आप कोई कंसेंसस एल्गोरिथम पाइथन के अंदर डिजाइन करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, तो ये बेसिक उसके अंदर इंफॉर्मेशन है फिफ्थ चैप्टर के अंदर। और जो उसके आखिर के दो चैप्टर्स हैं उसके अंदर कम्युनिकेशन नेटवर्क्स, बेसिक कम्युनिकेशन नेटवर्क्स और ब्लॉकचेन की उस पर एप्लीकेशन है। तो ये पूरा इस बुक का एक शॉर्ट इंट्रोडक्शन है। जहां तक इस बुक को खरीदने की बात है, तो देखें आप जिस इंस्टीट्यूट में हैं, अगर आप GCU में हैं या किसी और यूनिवर्सिटी में हैं, तो आपके इंस्टीट्यूट की लाइब्रेरी के पास ये फैसिलिटी होती है कि वो उस बुक को स्प्रिंगर वालों के जरिए से आराम से बाय कर लें और आपको प्रोवाइड कर लें। तो आप डायरेक्टली उसको बाय ना करें, आप अपने इंस्टीट्यूट की लाइब्रेरी के पास जाएं और वो आपको जो है वो बुक प्रोवाइड कर देंगे। तो उनके कॉन्ट्रैक्ट होते हैं पब्लिशर्स के साथ, तो वो उनको बहुत ही यानी हार्ड फॉर्म में भी उनको सस्ती पड़ती है और सॉफ्ट फॉर्म में भी सस्ती पड़ती है। तो मैं आपको सजेस्ट ये करूँगा कि अपने इंस्टीट्यूट की लाइब्रेरी के थ्रू उस बुक को एक्सेस करने की कोशिश करें। जहाँ तक उसकी फ्री PDF का ताल्लुक है, तो ये बेसिकली बुक अब पब्लिशर की है, पब्लिशर के पास कॉपीराइट है, तो मैं पब्लिशर ने मुझे अलाउ नहीं किया हुआ कि मैं उसकी PDF फ्रीली किसी के साथ शेयर कर सकूँ, तो मैं उसके लिए माजरत करता हूँ। आपको डायरेक्टली उनके साथ एक्सेस करना पड़ेगा। अगर आप चाहें खुद बाय करना चाहें, आपके पास अल्लाह पाक ने वसूद दी है, तो आप खुद भी बाय कर सकते हैं। अमेजोन पे अवेलेबल है बुक, आप उसको ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं और वो आपको घर तक डिलीवर हो जाएगी। मगर मैं सजेस्ट आपको यही करूंगा कि आप अपने इंस्टीट्यूट के जरिए से उसको एक्सेस करने की कोशिश करें। थैंक यू सर। माय लास्ट क्वेश्चन इज रिगार्डिंग द सर रिसर्च इंटरेस्ट इन ब्लॉकचेन। जो स्टूडेंट्स फाइनली आगे PhD परसू करना चाह रहे हैं, ऐसे कौन से एरियाज हैं ब्लॉकचेन में जहां के वो अपने प्रपोजल सेंड कर सकते हैं और उनको डिफरेंट प्रोफेसर्स सुपरवाइज करने के लिए ऑफर कर सकते हैं डिफरेंट कंट्रीज में? जी, इसके लिए तो अगर आप बाहर जाके आगे स्टडी करना चाह रहे हैं मास्टर्स या PhD, तो उसके लिए तो बकायदा आपको रिसर्च प्रपोजल लिखना पड़ेगा, और रिसर्च प्रपोजल के अंदर आपको कोई रिसर्च चैलेंज डिस्क्राइब करना पड़ेगा। तो ब्लॉकचेन के अंदर तो बेतहाशा
चैलेंजेस हैं, उसके लिए तरीकाकार ये होगा कि आप IEEE या ACM की कोई अच्छे जर्नल्स या कोई अच्छी कॉन्फ्रेंस के अंदर ब्लॉकचेन का कोई रीसेंट पेपर निकाल लें जो कि जिस डोमेन में आपको इंटरेस्ट हो। मिसाल के तौर पर आप इंटरेस्टेड हैं सप्लाई चेन मैनेजमेंट के अंदर, या आप इंटरेस्टेड हैं ट्रांसक्रिप्ट मैनेजमेंट रिकॉर्ड मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर, या लैंड मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर, या आप इंटरेस्टेड हैं कॉम्प्लेक्सिटी के अंदर। तो जिस पर्टिकुलर शोबे के अंदर आप इंटरेस्टेड हैं उससे मुतालिक ब्लॉक चेन का पेपर आप रिसेंट ले लें। तो जब आप उसको पढ़ेंगे तो उसके अंदर आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन सी रिसर्च प्रॉब्लम है उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर। मिसाल के तौर पर आप IoT के अंदर इंटरेस्टेड हैं ब्लॉक चेन अप्लाई करने के लिए, तो IoT का कोई रिसेंट पेपर आप डाउनलोड कर लें। उसके अंदर आपको पता चलेगा कि स्केलेबिलिटी इशूज हैं, ऑन चेन या ऑफ चेन डाटा मैनेजमेंट इशूज हैं ब्लॉक चेन IoT डिवाइसेस के अंदर, या कंसेंसस एल्गोरिथम के इशूज हैं। वो लेते हुए आप उस रिसर्च प्रॉब्लम को डिस्क्राइब करेंगे अपने रिसर्च प्रपोजल के अंदर, और फिर जब आप विद प्रॉपर लिटरेचर रिव्यू आप रिसर्च प्रपोजल भेजेंगे तो उसका इम्पैक्ट ज़्यादा होगा। बाकी तो आप टेक्नोलॉजिकल ट्रेंड्स को देख लें रिसर्च पेपर्स को, या अगर आप में से कोई चाहे तो डायरेक्ट मुझे ईमेल कर सकता है, मैं उसको हाईलाइट कर दूंगा कि कौन कौन से पेपर्स हैं जिन पे बंदा या जिन प्रॉब्लम्स पे बंदा काम कर सकता है। सर थैंक यू वेरी मच, दैट्स ऑल फ्रॉम मी। अगर कोई और पार्टिसिपेंट क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं, वी हाईली इनकरेज के सर की मौजूदगी का फायदा उठाते हुए कोई भी आप क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं, रेज द हैंड प्लीज सो वी कैन एनेबल द माइक। तफसीर भाई क्लोजिंग रिमार्क्स सर के लिए। तफसीर भाई जी बिल्कुल जी जी Sir, this is Sayyid Muhammad Tafsirul Hasan, President of the GCU-ACM Student Chapter Lahore, and I am here and I would like to thank you on the behalf of the GCU-ACM Student Chapter and your and from our advisor, Sir Muhammad Hafiz. And thank you so much for joining us here and sharing your vast knowledge of blockchain and the communication networks. And we are happy to have you with among us, on especially on our mega event with the name of All Pakistan Tech and Art Fest 2021. And we hope to have more fruitful sessions with you in the future. Thank you very much, sir, again. बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का कि आपने मुझे इनवाइट किया, और ये मेरे लिए भी बाइस सादत था कि मैं आपके साथ मुखातिब हूँ। और आप में से किसी को भी कोई भी क्वेश्चंस हो तो आप डायरेक्टली मुझे रीच आउट कर सकते हैं, मैं इंशाल्लाह आपको जवाब देने की कोशिश करूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया, सलाम सर। Last but not least, I'd like to thank all our collaborators who collaborated, partnered up with us for this event and made it a success. Just a second. We have Comsat IIT Bar, ACM Student Chapter, ACM Chapter, Comsat University, Islamabad, Lahore, ACM Muhammad Ali Jinnah University Student Chapter, Arbisoft ACM Student Chapter, ACM Student Chapter, Hamdard University, IEEE Computer Science Society, Superior University, IEEE Computer Society, Comsat Islamabad Chapter, IEEE Comsat University, Islamabad, IEEE Comsat University, Islamabad, Lahore, IEEE GCU Student Branch, IEEE Hamdard University Student Branch, IEEE Student Branch, Nehru University of Engineering and Technology, Karachi, IEEE LUM Student Chapter, IEEE Student Branch, Texas University of Engineering and Technology, IEEE Student Branch, UCET, Islamia University of Bahawalpur, UAT Tribune, Software Engineering Society, IET
on campus Sach University Lahore, AP on campus UED Lahore, AED on campus UED KSK, IEEE UED KSK chapter, IEEE School of Engineering, Electrical Engineering and Computer Science, next chapter, and finally, Civil Engineering, IEEE UED KSK chapter. Thank you all for coming. I hope you had a wonderful time. Time for the attendance. Everyone, please.